ਦੁੱਖ ਭੰਜਨ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਬੀਬੀ ਰਜੜੀ ਦੀ ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਉਸਦੀ ਪਤੀ ਭਗਤੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਉੱਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸਬਰ ਅਤੇ ਸੰਤੋਖ ਦੀ ਇੱਕ ਸੱਚੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਵੱਖ ਵੱਖ ਇਤਿਹਾਸਕਾਰਾਂ ਨੇ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਢੰਗਾਂ ਨਾਲ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਈਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਦਾ ਵਰਣਨ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਸੱਚੀਆਂ ਜਾਪੀਆਂ ਨੇ ਅਸਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਆਪਣੀ ਕਹਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰੋਇਆ ਬੀਬੀ ਰਜਣੀ ਆਪਣੇ ਪਿੰਗਲੇ ਉਹਨਾਂ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਗਈ ਸੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪਾਤਰਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਗਏ ਹਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਵੱਖਰੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਥਾਵਾਂ ਦਾ ਉਹ ਰੂਪ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਮੋਟੀਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਦੇ ਹੋਇਆਂ ਦਰਸ਼ਕ ਇਸ ਕਹਾਣੀ ਦੀ ਅਸਲੀਅਤ ਅਤੇ ਸੱਚਾਈ ਨੂੰ ਅਪਣਾਉਣਗੇ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਇਹ ਫਿਲਮ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਉੱਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਦ੍ਰਿੜ ਅਤੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਬਣਾਉਣ ਵਿੱਚ ਮਦਦਗਾਰ ਸਾਬਿਤ ਹੋਏਗੀ ਲਓ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਫਿਲਮ ਵੇਖੋ दुख भंजन तेरा नाम जी दुख भंजन तेरा नाम दुख भंजन तेरा नाम आठ पहर आराध्या पूरन सतगुर ज्ञान पूरन सतगुर ज्ञान दुख भंजन तेरा नाम जी दुख भंजन तेरा नाम दुख भंजन तेरा नाम जित घट वसे पार ब्रह्म सोई सुहावा था जम कंकर नेड़ न आवही रसना हर गुण गाऊं सेवा सुरत न जानिया ना जापे आराध सेवा सुरत न जानिया दुख भंजन तेरा नाम जी दुख भंजन तेरा नाम दुख भंजन तेरा नाम 15वीं सदी विच भारत ते बाहरले हमलावरां दे जुल्मां ते अत्याचारां दा हनेर मचिया होया सी दुखी जनता दिन रात भगवान अगे प्रार्थना कर रही सी कि कोई आवे जो उन्हां नूं इस मुसीबत तों मुक्त करावे ਜ਼ੁਲਮ ਅਤੇ ਪਾਪ ਦੇ ਹਨੇਰੇ ਚੋਂ ਇੱਕ ਕਿਰਨ ਚਮਕੀ ਸੰਮਤ 1526 ਸੰਨ 1469 ਈਸਵੀ ਸਮੇਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰਾ ਦੇ ਤਲਵੰਡੀ ਪਿੰਡ ਵਿਖੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਅਵਤਾਰ ਧਾਰਿਆ ਤੇ ਜਗਤ ਜਲੰਦੇ ਨੂੰ ਥਾਰਨਹਾਰ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਾਰਾ ਜੀਵਨ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਸੁੱਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਦੇਣ 'ਚ ਗੁਜ਼ਾਰਿਆ ਤੇ ਸੰਸਾਰ ਅੰਦਰ ਰਹਿੰਦਿਆਂ ਗ੍ਰਸਥੀ ਵਿੱਚ ਭਗਤੀ ਦਾ ਮਾਰਗ ਦਰਸਾਇਆ ਆਪਣੇ ਅੰਤ ਤੋਂ ਕੁਝ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪ ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਵਿਖੇ ਪਧਾਰੇ ਇਹ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦਗਾਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਇੱਥੇ 4 ਸਾਲ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਕਰਨ ਉਪਰੰਤ ਆਪ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਰਾਵੀ ਚਲੇ ਗਏ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸੰਮਤ 1539 ਵਿੱਚ ਆਪ ਨੇ ਚੋੜਾ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਆਪਣੀ ਦੇਹ ਅਲੋਪ ਕਰ ਲਈ ਹਿੰਦੂਆਂ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਦੇ ਫੁੱਲ ਵੰਡ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਅਨੁਸਾਰ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਅੰਤਮ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਪ ਨੇ ਭਾਈ ਲਹਿਣਾ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੰਗ ਲਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਬਣਾਇਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਖਡੂਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਂ ਦਾ ਨਗਰ ਵਸਾਇਆ ਆਪ ਜੀ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਗੁਰਗੱਦੀ ਪਾਈ ਆਪ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਨਾਮੀ ਨਗਰ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰੇ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਬਾਣੀ ਪਿੰਡ ਪਿੰਡ ਨਗਰ ਨਗਰ ਤੀਕ ਪਹੁੰਚਾਈ ਤੇ ਆਪ ਦੀ ਗੱਦੀ ਤੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਬਿਰਾਜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸੰਨ 1631 ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਕਾ ਚੱਕ ਨਾਮੀ ਨਗਰ ਵਸਾਇਆ 1634 ਜੋ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਰੋਵਰ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਹੋਇਆ 5ਵੇਂ ਗੁਰੂ ਸ਼੍ਰੀ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ 1643 ਵਿੱਚ ਇਸ ਸਰੋਵਰ ਨੂੰ ਪੱਕਿਆਂ ਕੀਤਾ ਅਤੇ 1645 ਵਿੱਚ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਨੀਂਹ ਉਸ ਵਕਤ ਦੇ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਮੁਸਲਮਾਨ ਫਕੀਰ ਹਜ਼ਰਤ ਮੀਆਂ ਮੀਰ ਤੋਂ ਰਖਵਾ ਕੇ ਉਸਾਰੀ ਦਾ ਕਾਰਜ ਇਹ ਹੈ ਇਲਾਚੀ ਬੇਰ
ਜਿਸ ਦੇ ਹੇਠਾਂ ਭਾਈ ਗੁਲਾਬੇ ਮਹਿਤਾਬੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਘੋੜੇ ਬੰਨੇ ਅਤੇ ਮੱਸੇ ਰੰਗੜ ਦਾ ਸਿਰ ਕੱਟ ਕੇ ਲੈ ਗਏ। ਇਹ ਹੈ ਬੇਰ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ, ਜਿਹਦੀ ਛਾਂ ਹੇਠਾਂ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਬੈਠਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਨੇ ਹੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੀ ਗੱਦੀ ਤੇ ਬੈਠਣ ਵਾਲੇ ਪੰਜਾਂ ਗੁਰੂਆਂ ਨੂੰ ਗੁਰਿਆਈ ਦਾ ਤਿਲਕ ਲਗਾਇਆ ਸੀ। ਇਹ ਹੈ ਤੀਸਰੀ ਬੇਰੀ ਦੁੱਖ ਭੰਜਨੀ ਬੇਰੀ, ਜਿਸ ਦਾ ਆਸਰਾ ਲੈ ਕੇ ਬੀਬੀ ਰਜਨੀ ਦੇ ਪਤੀ ਪਿੰਗਲੇ ਨੇ ਇਸ ਅਸਥਾਨ ਤੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਦੇਹ ਕੰਚਨ ਕੀਤੀ। ਅੱਜ ਤੋਂ ਲਗਭਗ 360 ਵਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਇਲਾਕਾ ਪੱਟੀ ਤੇ ਰਾਜਾ ਦੁਨੀ ਚੰਦ ਦੀ ਹੁਕਮਰਾਨੀ ਸੀ। ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਪੱਟੀ ਵਰਗੀ ਰਿਆਸਤ ਦੀ ਹੁਕਮਰਾਨੀ ਬਖਸ਼ੀ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਨ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਭਾਗੀ ਬਣਾਇਆ। ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਜਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹ ਨਾਲ ਸਾਹ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਧਨ ਦੌਲਤ ਨਾਲ ਭਰੇ ਪਏ ਨੇ। ਕੋਈ ਕਮੀ ਹੈ ਤਾਂ ਬਸ ਪੁੱਤਰ, ਹਰ ਧੀ ਦੀ ਪੈਦਾਸ਼ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਆਸ ਲਾਈ, ਪਰ ਹਰ ਵਾਰ ਤੂੰ ਧੀ ਝੋਲੀ ਪਾਈ। ਛੀਆਂ ਧੀਆਂ ਪਿੱਛੋਂ ਹੁਣ ਤਾਂ ਇੱਕ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਦਾਨ ਦੇ ਦੇ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਜੋ ਮੇਰੀ ਗੱਦੀ ਦਾ ਵਾਰਿਸ ਬਣੇ। ਮੈਂ ਪਿੰਡ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਤੇਰੇ ਮੰਦਿਰ ਬਣਾ ਦਿਆਂਗਾ, ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਦੇ ਗੀਤ ਗੁੰਜਾ ਦਿਆਂਗਾ, ਬੰਸੀ ਵਾਲਿਆ ਬੰਸੀ ਵਾਲਿਆ ਬੰਸੀ ਵਾਲਿਆ। ਰਾਜਗੁਰੂ ਦਾ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਆਵਾਂ। ਜੋ ਆਗਿਆ ਮਹਾਰਾਜ। ਰਘੂਕੁਲ ਰੀਤ ਸਦਾ ਚਲੀ ਆਈ, ਰਘੂਕੁਲ ਰੀਤ ਸਦਾ ਚਲੀ ਆਈ, ਪ੍ਰਾਣ ਜਾਏ ਪਰ ਵਚਨ ਨਾ ਜਾਈ। ਪ੍ਰਣਾਮ ਗੁਰੂਦੇਵ। ਆਓ ਰਾਜਾ ਦੁਨੀ ਚੰਦ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਜੀਓ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਜੀਓ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੇਰਾ ਰਾਜਪਾਲ ਬਣਾਈ ਰੱਖੇ। ਮੈਨੂੰ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦਿਓ ਗੁਰੂਦੇਵ, ਇਸ ਰਾਜਪਾਲ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਹੁਣ ਪਰਮਾਤਮਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਬਖਸ਼ੇ। ਚਿੰਤਾ ਨਾ ਕਰ ਰਾਜਨ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਿਸ ਸਮੇਂ ਕੀ ਦੇਣਾ ਹੈ ਉਹ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣ, ਉਸ ਤੇ ਪੂਰਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਰੱਖ। ਸੱਚੇ ਮਨ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਉਹ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਠੁਕਰਾਂਦਾ। ਧੰਨਵਾਦ ਗੁਰੂਦੇਵ। ਈਸ਼ਵਰ ਭਲੇ ਕਰੇ। ਤੂੰ ਦੱਸ। ਨਹੀਂ ਅਰਜੁਨ, ਤੂੰ ਦੱਸ। ਰਾਮਚੰਦਰ। ਰਾਮਚੰਦਰ, ਤੂੰ ਦੱਸ। ਭਾਰਤ। ਭਗਵਾਨ, ਇੰਨੇ ਨਾਵਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਨਾਂ ਦੇ ਦੇ। ਅੱਛਾ ਬੱਚਿਓ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਖੇਲੋ। ਅਰਜੁਨ, ਭਰਤ, ਨਾ ਨਾ, ਉੱਠਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰੋ। ਐ ਲਓ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ। ਰਾਣੀ, ਭਗਵਾਨ ਨੇ ਚਾਹਿਆ ਤਾਂ ਇਸ ਵਾਰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਡੇ ਮਨ ਦੀ ਮੁਰਾਦ ਪੂਰੀ ਹੋਵੇ। ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਹਰ ਵੇਲੇ ਇਹੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ, ਕਿ ਹੇ ਦੇਵੀ ਮਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹਾ ਲਾਲ ਬਖਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਹੋ ਕੇ ਸਾਡੇ ਕੁਲ ਦਾ ਨਾਂ ਰਹੇ। ਰਾਣੀ, ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਤੇ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਭਗਵਾਨ ਦੀ ਮੂਰਤੀ ਤੇ ਐਸੀ ਲੋ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ। ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਕਿੰਨੀ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲੀ ਹੋਵਾਂਗੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੜੀ ਅਭਾਗਨ ਸਮਝਦੀ ਸਾਂ ਜੋ ਆਪਣੇ ਪਤੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਨਾ ਦੇ ਸਕੀ। ਛੀ ਛੀ, ਐਸਾ ਕਦੀ ਵੀ ਨਾ ਸੋਚਣਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਰਾਮ ਕਰੋ, ਜੋਤਿਸ਼ੀ ਜੀ ਮੇਰੀ ਉਡੀਕ ਕਰ ਰਹੇ।
ਅੱਠਵੇਂ ਘਰ ਚ ਰਾਹੂ ਦਸਵੇਂ ਘਰ ਚ ਕੇਤੂ ਤੇ ਚੌਥੇ ਚ ਸੂਰਜ ਉਹ ਬਾਰਿਆ ਹੀ ਸੂਰਜ ਤੇ ਚੰਦਰਮਾ ਦੀ ਛਾਇਆ ਪੰਨੇ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਬੈਠੋ ਬੈਠੋ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜੋਤਿਸ਼ ਸਰਕਾਰ ਜੋਤਿਸ਼ ਵਿਦਿਆ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਸੱਤਵੀਂ ਸੰਤਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੁਲ ਦਾ ਨਾਂ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰੇਗੀ ਉਹ ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਯੋਗ ਕਿਸ ਦਾ ਹੈ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਹੋਵੇਗਾ ਨਾ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋਤਿਸ਼ ਵਿਦਿਆ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਹੋਇਆ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਕਸ਼ਟਦਾਇਕ ਹੋਏਗਾ ਜੇ ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਹੋਈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਆਪ ਕਸ਼ਟ ਭੋਗਣਾ ਪਏਗਾ ਮੈਂ ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਕਹੋ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੋਨੇ ਚਾਂਦੀ ਨਾਲ ਮਾਲਾ ਮਾਲ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਅਸ਼ਰਫੀਆਂ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਘਰ ਭਰ ਦਿਆਂਗਾ ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਪਾ ਹੈ ਪਰ ਫੇਰ ਉਹੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਪੁੱਤਰ ਕਹੋ ਪੁੱਤਰ ਮਹਾਰਾਜ ਮੇਰੇ ਬਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦੇ ਦੋ ਕਹਿ ਦਵਾਂ ਪਰ ਜੋਤਿਸ਼ ਵਿਦਿਆ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਨਾ ਸੂਰਜ ਹਿਲਦਾ ਹੈ ਨਾ ਚੰਦਰਮਾ ਟਲਦਾ ਹੈ ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਕੁੰਡਲੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਸਾਬ ਹੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕੋਈ ਗੜਬੜ ਕੁੰਡਲੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਦੇਖੋ ਹਿਸਾਬ 'ਚ ਗੜਬੜ ਹੈ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਰੱਬ ਕਰੇ ਹਿਸਾਬ 'ਚ ਗੜਬੜ ਹੋਵੇ ਰਾਮ ਪਿਆਰੀ ਰਾਮ ਪਿਆਰੀ ਜੀ ਆ ਗਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਖਬਰ ਲੈ ਆਏ ਹੋ ਭਲੀਏ ਲੋਕੀ ਖਬਰ ਤੇ ਕੋਈ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਜੋਤਿਸ਼ ਵਿਦਿਆ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਮਹਿਲਾ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਜਮੇਗੀ ਇਹ ਹੀ ਨਾ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਵਿੱਚ ਪਾਓ ਆਪਣੀ ਜੋਤਿਸ਼ ਵਿਦਿਆ ਨੂੰ ਜੇ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਤਾਂ ਜੀਵ ਖਸ ਜਾਂਦੀ ਸਾਡਾ ਤੇ ਬੇੜਾ ਪਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਰਾਣੀ ਜੀ ਨੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਰਾਜਾ ਜੀ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਤਾਂ ਖਬਰੇ ਮਹਿਲ ਬਖਸ਼ ਦਿੰਦੇ ਮੇਰੀ ਜੋਤਿਸ਼ ਵਿਦਿਆ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਕਰਮਾਂ 'ਚ ਮਹਿਲ ਲਿਖਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇਰੀ ਜੋਤਿਸ਼ ਵਿਦਿਆ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਕਰਮਾਂ ਵਿੱਚ ਬਸ ਤੂੰ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਮੁਤਾਬਿਕ ਇਸ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪੰਜ ਬੱਚੇ ਹੋਣੇ ਸਨ ਪਰ ਇੱਥੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਬਿੱਲੀ ਦੇ ਬਲੁੰਗੜਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਪੰਜ ਵਾਰੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਵਿਆਹ ਨੂੰ ਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਮੇਰਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਤੇਰਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਹੀ ਕਸੂਰ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਸਭ ਤੇਰੀ ਕੁੰਡਲੀ ਦਾ ਵਿਗਨ ਹੈ ਭਗਵਾਨ ਨੇ ਉਂਝ ਵੀ ਸਾਡੇ ਖਾਨਦਾਨ 'ਚ ਦੇਰ ਲੱਗਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦੇ ਵਿਆਹ ਤੋਂ 10 ਵਰੇ ਬਾਅਦ ਜੰਮਿਆ ਸਾਂ ਠੀਕ ਹੈ 10 ਵਰੇ ਬਾਅਦ ਜੰਮਤੇ ਪਿਓ ਪਰ ਤੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਵੋਟੀ ਨੂੰ ਤਾਂ 15 ਸਾਲ ਤੱਕ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਹਾਏ ਹਾਏ ਮੇਰੀ ਸੌਂਕਣ ਵਿਚਾਰੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਤਰਸਦੀ ਮਰ ਗਈ ਪੰਜ ਵਰੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਵਿਆਹ ਨੂੰ ਵੀ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਪਰ ਮੇਰੀ ਜੋਤਿਸ਼ ਵਿਦਿਆ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜੋਤਿਸ਼ ਵਿਦਿਆ ਤੇਰੀ ਜੋਤਿਸ਼ ਵਿਦਿਆ ਝੂਟੀ ਨਾ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਨਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਵੀ ਰਾਮ ਪਿਆਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਵੇਖ ਮੇਰਾ ਚਮਤਕਾਰ ਓਮ ਹਰੀਂ ਸ਼ਰਨਾਗਤ ਦੀਨਾ ਦੇ ਪਰਿਤ੍ਰਾਣ ਆਏ ਸਰਵਸਚਾਰਤੀ ਹਰੇ ਦੇਵੀ ਨਾਰਾਇਣ ਨਮਸਤੇ ਓਮ ਹਰੀਂ ਸ਼ਰਨਾਗਤ ਦੀਨਾ ਦੇ ਪਰਿਤ੍ਰਾਣ ਆਏ ਸਰਵਸਚਾਰਤੀ ਹਰੇ ਦੇਵੀ ਨਾਰਾਇਣ ਨਮਸਤੇ ਸਾਧੂ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਹਾਂ ਮਾਈ ਬਹਿ ਜਾ ਮਹਾਰਾਜ ਬੜੀ ਆਸ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਬਹੁਤ ਤਾਰੀਫ ਸੁਣੀ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਤਾਰੀਫ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕਈਆਂ ਜਨਾਨੀਆਂ ਕੋਲੋਂ ਸੁਣੀ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੀ ਮੁਰਾਦਾ ਪੂਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾ ਉਹ ਮਾਈ ਤੂੰ ਮੁਰਾਦਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਤੇ ਸਮੁੰਦਰ 'ਚ ਮਦਾਨੀ ਫੇਰ ਦਈਏ ਪਰਲੋ ਲਿਆ ਦਈਏ ਮਹਾਰਾਜ ਅਜੇ ਪਰਲੋ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਰਹਿਣ ਦੇ ਬੋਲ ਤੇਰੀ ਮੁਰਾਦ ਕੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣੇ ਜਾਣੋ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀਨ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਖਬਰ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਮਾਈ ਨਹੀਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਉਸ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਗਏ ਹੋਏ ਹਾਂ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਖਬਰ ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਲਵਾਂਗੇ ਨਹੀਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਹੁਣੇ ਮਹਾਰਾਜ ਤੂੰ ਸਾਧੂ ਤੇ ਹੁਕਮ ਚਲਾਣਾ ਹੀ ਪਸੰਦ ਕਰ ਦੇਗਾ ਤੈਨੂੰ ਅੱਛਾ ਬੋਲ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਪੁੱਤਰ ਮਹਾਰਾਜ ਪੁੱਤਰ ਤੁਸੀਂ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਹਾਂ ਹਾਂ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਪਰ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝੀ ਪੁੱਤਰ ਕੋਈ ਰੁੱਖਾ ਨਾ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤੈਨੂੰ ਚੜਾਵਾ ਚੜਾਉਣਾ ਪਏਗਾ ਬੋਲ ਹੈ ਮਨਜ਼ੂਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ ਇਹ ਲੋ ਜੀ ਇਹ ਲੋ ਸੋਨੇ ਦੇ ਰਾਣੀ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜਨਮ ਦਿਨ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਮਾਈ ਚੜਾਵਾ ਤੇ ਚੋਖਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਕੱਠੇ ਦੋ ਹੀ ਹੋ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਮਹਾਰਾਜ ਇੱਕੋ ਬਹੁਤ ਹੈ ਬੜੀ ਸਬਰ ਵਾਲੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਮਾਈ ਲੈ ਆਪਣੇ ਪਤੀ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰ ਕਰ ਲਿਆ ਓਮ ਵਿਸ਼ਵਾਨੀ ਦੇਵਤ ਰਤਨਾਣੀ ਪਰਵਤ ਆਤ ਓਮ ਗਰਭਪਤੀ ਲੱਡੂ ਅਤੀ ਗਰਭਪਤੀ ਅਤੀ ਆਤ ਬਦਰ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਗਰਭਪਤੀ ਐ ਲੈ ਲੱਡੂ ਕੁੱਟ ਕੇ ਲਪੇਟ ਲੈ ਤੇ ਸੂਰਯ ਸੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਖਾ ਲਈ ਅਵਸ਼ ਪੁੱਤਰ ਹੋਏਗਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਵੇਗਾ ਨਾ ਮਹਾਰਾਜ ਮਾਈ ਤੈਨੂੰ ਸਾਧੂਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਤੱਲਿਆ ਬਰਾਦੀ ਖਾ ਲੈ ਮਰਮਤ ਅਸੀਂ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਚਲੀ ਜਾ ਚਲੀ ਜਾ ਚਲ ਰਾਣੀ ਜੀ
रानी जी की गल राम प्यारी बड़ी खुश खुश नजर आनी है घाघरा भी लिशकारे पे मार दा थोड़ा ही दिता है रानी जी कितों काली काली आ रही है बह जा रानी जी ए लड्डू ले आई है थोड़े वास्ते सूरज अस्त होन तो पहला पहला खाना सूरज अस्त होन तो पहला पहला ओ क्यों पांदा ना पूछो रानी जी बस खा लियो पिप्पल वाले साधु कोलो ले आई हैं बड़ी करनी वाले साधु ने कहंदे सी पुत्र अवश्य होएगा अच्छा तेनु उस ते इन्ना विश्वास है राम प्यारी इन्हां ने ता कईयां नू पुत्र दान दिते ने अच्छा ते लिया मैं हुणे खा लैनी आ रानी जी राजकुमार दी जन्म पत्री मेरे पति कोलो ना बनवाना ओ ते अपने घर दा ज्योतिष भी गलत लगाउंदे ने ओ राम प्यारी रानी जी आए, लगता है साधु का क्या हुने पूरा होने वाला मैं दाई नु सबके लिए आनी है दीवान जी जी महाराज सराली पिंड दे लगान दा की होया सिपाही गए हुए महाराज शाम तक लै के ही आवणगे ते शहरों बाहर मंदिर दे नेड़े वाली सराह दा काम कित्थे तक पहुंचिया महाराज ओ भी अज कल विच तैयार होए के होए छतीरियां पै गईयां बाले अज पै जाणगे शाबाश दीवान आउंदे जांदे राह किन्ने खुश होणगे महाराज की जय हो महाराज पंडितानी की दाई नू लैन गई हूं तुसी किसी भी पल खुशखबरी सुनेंगे दीवान जी खजाने का मुंह खोल अनवरदा न्याजा बने कोई भी गरीब गुरबा इस दस्तों खाली ना जाए उन्होंने कहो कि मंदिर में सुखना सुख मसीत दुआ के सवार रब मैंने एक पुत्र की दात बख्शे जो हुक्म महाराज हे बंसी वाले अपनी कृपा का दर खोल दे भगवान जीवन लाई किन्ने महान है अपना वारस उड़ीक लिया मैनू मेरी गदी दा वारस दे दे भगवान महाराज भगवान ने भगवान इस तो बाद मैं तेरे को होर कुछ नहीं मंगांगा महाराज दीवान जी दासी दी चोलियां शर्फियां नाल भर दियो मेरी अरज तो सुनो महाराज तू खुशखबरी लेके आई है ना तेरी हर ख्वाहिश पूरी की जाएगी महाराज इस बारी भी महला विच राजकुमारी दा ही जन्म होया राजकुमारी देवी देवते खुदा भगवान सब चकोस ने मेरे पखंड ने इस दुनिया में कोई रब नहीं कोई भगवान नहीं कोई खुदा नहीं जो कुछ है वो मैं है साधु महाराज ओ साधु जी महाराज बोल माई तुसी ते कहा सी पुत्र होवेगा जरूर होएगा अवश्य होएगा होवेगा की हो गई की हो गई पुत्री महाराज पुत्री लियाओ मेरे कहने तू मजाक करना ही साधु नाल सर्वनाश कर देंगा लड्डू दित्ता कल ते पुत्री हो गई आज सब झूठ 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 नहीं तो और की है तू तो चंगी पली बैठी है ते पुत्री किनु होई ए रानी नू कट मेरे कह रानी नू माई तू लड्डू किदे वास्ते लिया सी रानी वास्ते हां ते तू सानू ए दस्या सी कि रानी वास्ते लड्डू चाहिदा ते नहीं दस्या सी भूल हो गई महाराज भूल जी भूल तू साधु दा अपमान कीता सी तैनू कसम कर देंगे तू लड्डू खांदी ते तैनू पुत्र अवश्य हुंदा तेरा साडा इहो ठेका सी ठेका खतम माल हजम खैर माई हाले भी तेनू पुत्र चाहिए है ते मस्या वाले दिन होर चढ़ावा लैके फटाफट साढ़े को आ गई साडा कुछ पता नहीं केड़े वाले किस लोग भी चले जाइए दीवान जी आज तो बाद मेरे कन्ना में ना शंखा की आवाज आवे ना बांगा दी खुदा भगवान जे कोई हुंदा ते हजारा लखा दी दुआवां कारज ना जांदी महाराज आप इतने दुखी ना हो दीवान जी मैं पहले ही समझदा रहा ए राज पाठ धन दौलत सब भगवान का दिता हो मगर नहीं जेड़ा भगवान मंगया नहीं देंदा वो अपने आप क्यों देवेगा दीवान जी महाराज मंदिर में जंदरे मार दियो ते मसीता ने दर बंद कर दिया महाराज हुकुम दी तालीम करो दीवान जी ए अन्याय महाअपराध घोर अनर्थ भगवान दे मंदिर बंद नहीं किए जा सकते महाराज ने ए आज्ञा दे के साडे धर्म का अपमान किया है चलो प्रणामो राज गुरुकुल के लिए ओ छाड़ी आवाज महाराज तक जरूर पहुंचावेंगे चलो
बे इंसाफी, मस्जिद तो खुदा का घर है, इनू बंद करने का हुक्म देना यह कि जगह का इंसाफ है? ये साढ़े न जुल्म वाली गल है। आओ भराओ, असी राजगुरु को चल के फरियाद करांगे। चलो मेरे नाल। अनखी क्यों स्वामी, इहदे च ना ते मेरा दोष है ना इस मासूम बालड़ी दा। सियाने कहिंदे ने तियां करदियां लक्ष्मी हुंदियां हुंदियां होणगियां, मेरे लई ते निराशा ही निराशा लैके आई है। हौसला ना हारो, की पता परमात्मा। परमात्मा? कोई परमात्मा नहीं रानी, कोई खुदा नहीं, कोई खुदा नहीं। राम, इन्हां नूं की हो गया? मैनू कुछ नहीं होया रानी, एवें पर्दा जखण लग्या सी, सो लै गया। ए देवी देवता, मस्जिद बंदर, सब अंधविश्वास से परदे। शिव शंकर, शिव शंकर, शिव शंकर। प्रणाम गुरुदेव। हाँ, सुखी रहो, सुखी रहो। राजन, बड़ा अशांत नजर आ रहे हैं। पुत्र की आस का मैं उसारिया सी। हाँ। इस कुड़ी का जन्म ने ताजड़ी किया है। कुड़ी के जन्म ने? यह कुड़ी तो बड़ी पाकशाली है, तेरे कुल की यह ज्योति सारे जग में चानन करेगी। जग में चानन करेगी? मेरे से मेरा ही मेरा ही मेरा है। ए तेरी नजर का धोखा है राजन, मन दियां अखां खोल। एक पुत्र दे ना होण कारण तू इन्ना दुखी है। दुनिया में वो भी तो हैं जिन्हां दे ना कोई पुत्र हुंदा है ना कोई धी हुंदी है, फिर भी वो बे औलाद ही उसकी रदा विच अपना सारा जीवन हसी खुशी गुजार। मैं कुछ नहीं जानता, मेरी तपस्या, मेरी आराधना सब अकारत है। मेरा विश्वास उठ गया गुरुदेव। राजन, ये तेरे विश्वास का कच्चापन है। तू है कि है, तू कड़ी तपस्या की है, केड़ा ऐसा पुन कमाया कि परमात्मा तेरी हर इच्छा पूरी कर दे। अपने वंश नूं अगे टोरन लई तू पुत्र पुत्र करदा रहे। हो सकता है कि ओदियां नजरां विच पुत्र दा जन्म तेरे लिए चंगा ही ना होवे, तेरे भले दी खातर उन्हें तैनूं पुत्र नहीं दिता। राजा ने गल याद रख, होवेगा ओही जो उन्हूं मंजूर है। नहीं गुरुदेव, अज तो बाद ओही होवेगा जो मैनूं मंजूर है। राजन, जिन्हें तैनूं यह राज भाग दिता है ओही परमात्मा तैनूं पुत्र भी देगा, पर उदो जो वो ठीक समझेगा। ओके, ठीक समझेगा। ये राजपाल मैंने उन्हें नहीं बख्शिया, मैं आप बनाया अपनी हिम्मत अपनी ताकत का। विनाश काले विपरीत बुद्धि। राजगुरु, अपनी अखा के पर्दे अंगारियां नाल तू किसी होर नु साड़न की बजाय कि अपने आप न साड़ लवे। राजगुरु, मैं होर कुछ नहीं सुनना चाहता। अज तैनू मेरिया गल्लां सुननिया ही पैणगियां। अपनी शक्ति के कारण तू जनता को उन्होंने अधिकार नहीं खो सकता। राजा होके तू बेइंसाफी नहीं कर सकता। मैं किसी ना बेइंसाफी की? अपनी प्रजा नाल मंदिरों के दरवाजे बंद करा देने बेइंसाफी नहीं, मस्जिदों में बंग बंद करा देने बेइंसाफी नहीं। तैनू भले रब की लोड़ नहीं, पर उन्होंने गरीबों ने तो उ धर्म भी तू बंद करते। राजगुरु, मैं नहीं चाहता कि मेरी रियासत में इस तकौसले का कोई नाम लवे जिसका कोई वजूद ही नहीं। मैं नहीं चाहता कि मेरे महलों में शंखा की गूंज पवे और मसीता जो बंगा दी आवाज आवे। महलों में तो उन जी कोई आवाज नहीं पहुंचती राजन। आखिर तुम कहना की चाहते? जो तू सुनना नहीं चाहता, अजय भी बेला है सच की पुकार सुन, नहीं ते राजन तपो राज ते राजो नर्क। राजगुरु, तपो राज राजो नर्क। हे भगवान, ये सब क्यों हो रहा है? ती हो गई है पुत्र, मेरे ते दिल का टुकड़ा है। ए बंसी वाले, तू ही एनू दिता है ते तू ही एनू पालना है। अज पूरे पंज वरे हो गए ने भगवान रजनी दे जन्म नू, पर उन्हां दे मन दा कलेश नहीं गया। उन्हां नू शांति दा वरदान दे भगवान। की है मां? फुलकारी, मेरी मां ने मेरे ब्याह ते दित्ती सी। कितनी सोहणी है। तैनू पसंद है? तेरे ब्याह ते मैं तैनू भी दवांगी। शराब दे अगे दुनिया दियां सब चीजा हेच है, क्यों दीवान जी? हाँ महाराज, सब हेच। अच्छा, ए हुण ए दसो मैं कौन? तुसी साडे अन्नदाता, तुसी साडे राजा। सिर्फ राजा? महाराजा को महाराजा है कौन नेड़े तेड़े जोड़ा मेरे ना टक्कर ले सके? कोई नहीं महाराज, ओवे भी ते खाए खसमा नू। ओ की आखिया जे दीवान? मैं क्या जी, मरना किसे तुहाड़े नाल टक्कर लैके? दीवान जी, जी
कल तो होर लगान लगा दियो। उन्हें लाउंदा महाराज। ए हुणे की लांदे हो? लगाम महाराज लगाम। लगाम लगाओ अपने मुंह नूं, मैं कह रहा लगान वधा दियो। समझ गया महाराज समझ गया। ए रामलाल व्यापारियां ते कर लगा दियो, चुंगी वधा दियो ते खजाने नको नक भर दियो। नको नक भर देंगे महाराज। रामलाल मेरे चेहरे वल वेखो, खुदाई नूर नजर आंदा है कि नहीं? नूर तंदूर नजर आंदा है। दीवानगी बोलो ही महाराज, पखदा होया खुदाई नूर नजर आंदा है। तुसी तो साडे खुदा हो। खुदा? मैं खुदा? मैं खुदा? राम जपियो जा ऐसे ऐसे, ध्रुव पहला जपियो हर जैसे। माँ राजू बार बार आई पढ़े सन। मैं पूछा क्या लगे, बड़ी लंबी कथा, माँ तनु आंदी है? हाँ सुन, हरनाक्ष नां दा एक बड़ा शक्तिशाली राजा सी। उन्हें भगवान की भगती करके एक वरदान लिया कि ना वह दिने मरेगा, ना राती मरेगा, ना अंदर मरेगा, ना बाहर मरेगा, ना मनुख कोलो, ना किसी जानवर कोलो। फिर भगवान का वरदान लेके वो आप ही भगवान बन बैठा। उस राजे का एक पुत्र सी प्रहलाद। प्रहलाद ने अपने पिता नूं भगवान मनन तो इनकार कर दिता। फिर क्रोध विच आ के पिता ने पुत्र नूं तपते थम नाल जफी पान दा हुक्म दिता। ते प्रहलाद दे दिल विचों आवाज आई, पा लै तत्ते थमां नूं जफियां, आपे तैनूं राम रख लो। फिर प्रहलाद ने थम नाल जफी पा ली, पर उदा वाल भी विंगा ना होया। गुस्से विच आके राजा ने तलवार कढ ली ते थम पाट गया। मैं भी प्रहलाद बनांगी, मां भगवान दा जाप करांगी। नहीं, मेरी महला विच मेरी औलाद पुठे पाट पड़ा जा रहा है। आज तो बात फिर करी ऐसी घर खीती तो मैं ऐसी सजा दियांगा कि लोग हैला किशम नु भी भूल जाएंगे, समझी? जो तुझ भावे साई भली कार, तू सदा सलामत निरंकार निरंकार। ए मन सदा सच संभाले, ए मन प्यारे आ तू सदा, ए कुटुंब तुझे देखदा, चले नाही तेरे नाले, ए मन प्यारे आ तू सदा सच संभाले। साथ तेरे चले नाही तिस नाल क्यों चित लाइए, ऐसा कम मूले ना कीजे जित अंत पछोताइए, जित अंत पछोताइए, ए मन प्यारे आओ सदा सच संभाले। सतगुर का उपदेश सुन तू होवे तेरे नाले, कहे नानक मन प्यारे तू सदा सच संभाले, तू सदा सच संभाले, ए मन तू सदा
सच संभाले, सदा सच संभाले तू, सदा सच संभाले। बाबा राम दे नाम से कुछ दान दे दे, कुछ खाण नु दे बाबा। दान देन जोगा ते भाई मेरे कोल कुछ भी नहीं। हाँ खान ले दो रोटियां ने, एक तू ले ले। ले शुक्र है, इन्ने दिन हो गए खेल तक ढिड़ च नहीं गई। क्यों ओ एडा वड्डा शहर ते तेनु पिकिया क्यों नहीं मिली? जब दा राजा दुनी चंद ने ए मंदिर बंद करवाया, इधर कोई आंदा ही नहीं। मंदिर बंद कराया ओ क्यों? सतमी थी जमन कारण, पुत्र कोई नहीं ना। ऐदे च मंदिर दा की दोष है? यही तो मैं सोचना। तुसी बिशन पता कह रहे सी ना? बिशन पता बोलिया, ओ ते गुरु अमरदास दे मुखार बिन तो उच्चारण कीती हुई गुरु नानक देव दी पवित्र बाणी सी। बड़ी मिठी थी ओ बाणी, पर मुड़ के ना पढ़ना, नहीं तो काल कोठरी च डके जाओगे। काल कोठरी? जिस दे दिल च परमात्मा दे नां दी लो होवे, उस लई काल कोठरी भी स्वर्ग हुंदी है। भोले जिया हुक्मे अंदर सब को, बाहर हुक्म न को, नानक हुक्मे जय बुझे ता हो मैं कहे न को। मैं जानना चाहना कि इस बंदे दी हिम्मत कैसे पई कि मेरी रियासत फरमान ले गुण गांदा फिरे। ए सिर फिरिया कि तू बाहर दे महाराज, साडी रियासत दा नहीं। कितों दा भी होवे मैं पुछना कि उन्हें रोकिया क्यों नहीं? साडे सिपाही कितने मर गए? पता लगदा सिपाहियों नूं भेज दित्ता सी महाराज। महाराज महाराज मुजरिम हाजिर है। बदतमीज दीवान जी, इनू दरबार दे अदब लियादा भी नहीं पता। ओ भले मानस, तू राजा दुनी चंद के दरबार में हाजिर होया है, सिर चुका के प्रणाम कर। मेरा सिर परमात्मा अगे चुकदा है या अपने गुरु अगे? तैनु ए नहीं पता? एथों दा गुरु दा परमात्मा मैं ही है। एथों दा उथों दा की हुंदा राजन? परमात्मा इको है, सिर्फ एक, जो हर जीच वसदा है ते हर जगह रहंदा है। हर जगह रहंदा है? दिखा सकना अपना परमात्मा? परमात्मा विखाया नहीं जांदा राजन, वेख्या जांदा है मन दी अखियां नाल। ते जेड़ा मन दी अखियां नाल भी परमात्मा नु नहीं वेख सकता, ओ नेत्रहीन है। बदतमीज तेरी ए मजाल, तू मेरे दरबार विच मैनू उपदेश दे रिया? तैनू बाहर दा जान के तेरे दा दर्द खा रिया था, नहीं तो तेरी जबान खिंचवा दित्ती होंदी। मेरी जबान खिंचवाई जा सकती है पर मेरे मन दी जोत नहीं। तेरा नाम खुंडकार। खुंडकारा क्यों दे गुरुदेव? खुंडकारा लकड़ी दे उस टुकड़े नु कहंदे ने जिस उत्ते पटरा टिकाया जांदा है। पटरा क्यों दे? जिस उत्ते टोबी कपड़े धोंदे ने। भगत नामदेव दी दात दे छीने सन ना, कपड़े धोंदे धोंदे हो अपनी आत्मा नु ही हरि नाम नाल धोंदे सन। इसे लई उन्होंने कहा है कि हे प्रभु मैनू तेरे नाम दी ओनी टेक है जिन्नी कि पटरे नु खुंडकारे दी। मैं अंधले की टेक तेरा नाम खुंदकारा, मैं अंधले की टेक तेरा नाम खुंदकारा, तेरा नाम खुंदकारा। मैं गरीब मैं मस्ती, तेरा नाम है आधारा, तेरा नाम है आधारा, तेरा नाम है आधारा। मैं अंधले की टेक तेरा नाम खुंदकारा। करीमा रहीमा अल्लाह तू
माजरा हजूर दरपेश तू मनी दरपेश तू मनी दरपेश तू मनी मैं अंध लेकी टेक तेरा नाम कुंद तारा तेरा नाम कुंद तारा दरिया तू दिहंद तू बिस्यार तू धनी देह लेह एक तू दिगर को नहीं तू दाना तू बिना मैं बिचार क्या करी तू दाना मैं विचार क्या करी नामे चे स्वामी बख्शंद तू नामे चे स्वामी बख्शंद तू बख्शंद तू हरी बख्शंद तू हरी बख्शंद तू हरी मैं अंध लेकी टेक तेरा नाम कुंद तारा तेरा नाम कुंद तारा तेरा नाम कुंद तारा महाराज आज्ञा होवे तो एक अर्ज करा की गल है रानी महाराज राजकुमारियां जवान हो गई ने मैं कदों दी कह रही हूं उन्हां वास्ते कोई वर कर लभ लेंदे चिंता नहीं लाई दी रानी ओ राजा दूनी चंद दी धी हैं तू कहेंगी तो इक्को दिन विच सत्तां दा विआह कर दिया महाराज हां रानी इक्को दिन सत जंजा टुकणगियां सत मंडप लगनगे पर महाराज फिकर करन दी लोड़ नहीं रानी ऐ सब ठीक हो जाएगा शाही तन अजे किस्मत नहीं लगता जिसे भी ताकत से चुके लै गया भगवान थोनू रज के देवे राजकुमारी जी तुसा इस गरीब ते तरस खादा है परमात्मा थोड़े मन दियां मुरादां पूरियां करे की तकलीफ है तेनू एक होवे ते दसा राजकुमारी जी लत्तां मारियां गईयां तुर नहीं हुंदा उठना चाहवां ते उठ नहीं हुंदा उत्तों ए चंद्री बीमारी मेरे कोल ते कोई खलोण नू भी राजी नहीं हे भगवान तू अपने जीआं नू इन्ना दुख क्यों देंदा है
इन्हें कर्मा का फल है राजकुमारी जी। चलनी रजनी देर हो रही है। मैं तेरे लिए प्रार्थना करांगी। जुग जुग जी और राजकुमारी जी, अपनी कुल का नाम रोशन करो, जिस घर जाओ उन्हें भाग लाओ। कुड़ियां सियानियां हो गई, मैं चाहना कि उन्हें वास्ते हो जा बात ढूंढे जान जिन्हों का गुस्सा नहीं हो। फिक्र ना करो महाराज, हैरान सा तुम आज तक हुक्म क्यों नहीं किया। ऐ चल पाए तो आधी नजर जो कम दे वर्कर है कि नहीं। मैं कुछ सोच के ही चलिया महाराज। Don't.
ਬੀਬੀਆਂ ਮੇਰਾ ਕਿੰਨਾ ਗੁਣ ਗਾ ਰਹੀਆਂ ਸਾਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਸਾਰੀ ਰਈਅਤ ਮੇਰੀ ਜੈ ਜੈਕਾਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਅੰਨਦਾਤਾ ਕਹਿ ਕੇ ਬੁਲਾਉਂਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਤੂੰ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਦਾਸੀ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਰਾਜਪਾਟ ਇਹ ਮਹਿਲ ਮਾੜੀਆਂ ਇਹ ਸਭ ਕੁਛ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਦਿੱਤਾ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕੁੜੀਓ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਮੇਰਾ ਜਸ ਗਾਉਂਦੀ ਹੋ ਕਿਸ ਕਾਰਨ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਪਿਤਾ ਹੋ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਡੇ ਪਾਲਣਹਾਰ ਆਹੋ ਪਿਤਾ ਜੀ ਸੋਹਣਾ ਖਾਣ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਸੋਹਣਾ ਪਹਿਨਣ ਨੂੰ ਇਹ ਰੇਸ਼ਮੀ ਕੱਪੜੇ ਇਹ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਗਹਿਣੇ ਸਭ ਕੁਛ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਜੇ ਮੈਂ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤਰਾ ਅਸੀਂ ਖਬਰੀ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਭਟਕਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਇਹ ਸਭ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਪ੍ਰਤਾਪ ਹੈ ਆਹੋ ਪਿਤਾ ਜੀ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮੇਰੀ ਲਾੜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਉਹ ਵਰ ਤੋਲਾਂਗਾ ਜਿਹਦੀ ਕੋਈ ਰੀਸ ਨਾ ਕਰੇ ਸੋਨੇ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਗਾਗਰਾ ਭਰ ਭਰ ਦੇਵਾਂਗਾ ਆਪਣੀ ਧੀਆਂ ਦੇ ਦਾਜ ਵਿੱਚ ਅਸ਼ਰਫੀਆਂ ਦਾ ਮੀਂਹ ਵਰਾ ਦੇਵਾਂਗਾ ਮੀਂਹ ਰਜਨੀ ਇਹ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਚੁੱਪ ਹੈ ਤੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ ਕੁਝ ਸੋਚ ਰਹੀ ਸੀ ਪਿਤਾ ਜੀ ਕੀ ਸੋਚ ਰਹੀ ਸੀ ਇਹ ਯੂ ਕਹਿੰਦਾ ਨੇ ਜੋ ਕੁਝ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸੱਚ ਹੈ ਕੀ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸਾਡੀ ਪਾਲਣਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੁੱਖ ਦਿੱਤੇ ਪਰ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਨਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸੰਤਾਨੀ ਅਖਵਾਉਂਦੀਆਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਤੂੰ ਕਹਿਣਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਿਤਾ ਜੀ ਇਹ ਚਾਂਦੀ ਸੋਨਾ ਧਨ ਦੌਲਤ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਹੀਂ ਪਰ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਤੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੀ ਹੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਕੌਣ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਜਿਹਦੇ ਹੁਕਮ ਬਿਨਾ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪੱਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਿਲ ਸਕਦਾ ਜੋ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪੱਥਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੀੜਿਆਂ ਨੂੰ ਅੰਨ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਅੰਨਿਆਂ ਅਨਾਥਾਂ ਤੇ ਪਿੰਗਲਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਪੇਟ ਪਾਲਦਾ ਹੈ ਉਹੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਿਹਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਬਿਨਾ ਪੱਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਿਲਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਿੰਗਲਿਆਂ ਦਾ ਪੇਟ ਪਾਲਦਾ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹਾਂ ਪਿਤਾ ਜੀ ਰਜਨੀ ਤੂੰ ਇਹ ਕਹਿ ਕੇ ਮੇਰਾ ਅਪਮਾਨ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਥੱਪੜ ਮਾਰਿਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਪਿਤਾ ਜੀ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਰਜ਼ਾ ਨਾਲ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਨੁੱਖ ਤੇ ਕੇਵਲ ਇੱਕ ਸਾਧਨ ਹੈ ਰਜਨੀ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰ ਹੀ ਵੇਖਿਆ ਮੇਰਾ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਐਸੀ ਸਜ਼ਾ ਦੇਵਾਂਗਾ ਕਿ ਤੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਂਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇਂਗੀ ਖਿਮਾ ਮਹਾਰਾਜ ਖਿਮਾ ਇਹ ਬਾਲੜੀ ਹੈ ਨਾ ਸਮਝ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿਓ ਪਿਤਾ ਜੀ ਰਜਨੀ ਤੇਰੀ ਮਤ ਮਰ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਦੇਖੇ ਰਾਣੀ ਇਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਅਜੇ ਵੀ ਭਗਵਾਨ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਣੋਂ ਨਹੀਂ ਹਟੀ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਐਸਾ ਸਬਕ ਦਿਆਂਗਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਇਹਦਾ ਭਗਵਾਨ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਦੀਵਾਨ ਜੀ ਦੀਵਾਨ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਸੇ ਪਿੰਗਲੇ ਨੂੰ ਲੱਭ ਕੇ ਲਿਆ ਪਿੰਗਲੇ ਨੂੰ ਹਾਂ ਰਜਨੀ ਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਹੋਵੇ ਆਪਣਾ ਹੁਕਮ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਓ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀਵਾਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਾਮੀਲ ਕਰੋ ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਕੋਈ ਮਹੂਰਤ ਮਹੂਰਤ ਮੈਂ ਦੇਖ ਲਿਆ ਅੱਜ ਤੱਕ ਆਲੋ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਰਜਨੀ ਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਹੋਵੇਗਾ ਔਰ ਅੱਜ ਹੀ ਵਿਦਾਈ ਹੋਵੇਗੀ ਇਹ ਹੋਈ ਮੇਰਾ ਸਮਝੇ ਸ਼ੈਤੰ ਕਵਦ ਜੰਬੋ ਵਰਚਾਰ ਬਚਨ ਉਮਾਕੁਤੰ ਸ਼ੋਗ ਵਿਨਾਸ਼ਕਾਰਕੰ ਨਮਾਮਿ ਵਿਗਨੇਸ਼ਵਰ ਪਾਦਪੰ ਰਾਜਾ ਦੁਨੀ ਚੰਦ ਇਨਸਾਨ ਤੋਂ ਭਗਵਾਨ ਬੰਦਾ ਬੰਦਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿ ਗਏ ਆਪਣੇ ਜਿਗਰ ਦੇ ਕੁੜੇ ਨੂੰ ਪਿੰਗਲੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਰਿਹਾ ਹੈ ਰਾਜਗੁਰੂ ਹਉਮੈ ਤੇ ਹੰਕਾਰ ਦੀ ਆਗ ਵਿੱਚ ਅੱਛੇ ਬੁਰੇ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਵੀ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਸ਼ਾਸਤਰਾਂ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਸ਼ਾਸਤਰਾਂ ਨੂੰ ਦਰਿਆ ਵਿੱਚ ਗਲਤ ਕਰਦੇ ਹੋ ਰਾਜਗੁਰੂ ਮੇਰੀ ਰਿਆਸੀ ਮੇਰਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਸ਼ਾਸਤਰਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਰੋਜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਹਰਿ ਅੰਮਾ ਰੋਜੀ ਰੁਕ ਜਾਓ ਮੇਰੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਪਾਪ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਦੁਨੀ ਚੰਦ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਤੇਰੀ ਦੁਖੀ ਪ੍ਰਜਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਫੜਕ ਮੂੰਹ ਨਿਕਲਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹਰ ਆਵਾਜ਼ ਦਾ ਗਲ ਘੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ ਜੀ ਰਜਨੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾਓ ਆ ਗਈ ਮਹਾਰਾਜ ਹੰਕਾਰੀ ਮਹਾਪਰਾਧੀ ਚੰਡਾਲ ਰਾਜਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੈਨੂੰ ਇਸ ਅਪਰਾਧ ਲਈ ਕਦੀ ਮਾਫ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਕਦੀ ਮਾਫ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਇਹਦੇ ਚ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦਾ ਕੀ ਦੋਸ਼ ਹੈ ਜੀਵਨ ਦੇ ਸੰਜੋਗ ਤੇ ਤੁਰੂ ਲਿਖੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਪਿੰਗਲੇ ਹਨ ਜਾਂ ਭਿਖਾਰੀ ਹੁਣ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪਤੀ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਸੁਣ ਲਿਆ ਹੀ ਦੁਨੀ ਚੰਦ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਇਹ ਸੁਸ਼ੀਲ ਧੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਦੁਖੀ ਨਾ ਹੋ ਗੁਰੂਦੇਵ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦਿਓ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਦੀ ਆਗਿਆ ਦਾ ਪਾਲਣ ਕਰ ਸਕਾਂ ਪਿਤਾ ਦੀ ਆਗਿਆ ਨਾਲ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਨੇ 14 ਵਰਿਆਂ ਦਾ ਬਨਵਾਸ ਕੱਟਿਆ ਤੇ ਮਾਤਾ ਸੀਤਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਦੁੱਖ ਸਹੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਦੀ ਆਗਿਆ ਦਾ ਪਾਲਣ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਮੇਰੀ ਤੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ਕਤੀ ਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਤੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਸਕਾਂ ਪਤੀਵ੍ਰਤ ਧਰਮ ਨਿਭਾ ਸਕਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ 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 ਐਸੇ ਸਿਰ ਤੇ ਅਜੇ ਵੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਪੂਰ ਸਵਾਲ
ਇਹਨੂੰ ਤਾਜਿਨ ਸੀ ਗਹਿਣਾ ਕੱਪੜਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਭਿਖਾਰੀ ਪਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹਦੇ ਤਰ ਤਰ ਤੀਕ ਮੰਗੇਗੀ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਇਹਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਿੰਨਾ ਸ਼ਕਤੀਵਾਨ ਹੈ। ਸ਼ੀਲਾ, ਇਹਦੇ ਕੰਨਾਂ ਦੀ ਵਾਰੀਆਂ ਵੀ ਲਾ ਲੈ। ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਧੀ ਕੰਨੋਂ ਗੁੱਚੀ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗੀ। ਦੀਵਾਨ ਜੀ, ਇਹ ਗਹਿਣੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ ਦੇ। ਅੱਛਾ ਮਹਾਰਾਜ। ਧਿਕਾਰ ਹੈ ਤੇਰੇ ਤੇ ਦੁਨੀ ਚੰਦ, ਇਹ ਗਹਿਣੇ ਤੂੰ ਜਿਸ ਖਜ਼ਾਨੇ ਚ ਰਖਾਏਗਾ ਉਹ ਖਜ਼ਾਨਾ ਸੱਖਣਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਤੇ ਜਿਸ ਰਾਜਪਾਠ ਚ ਤੈਨੂੰ ਮਾਨ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ। ਤੂੰ ਦਰ ਦਰ ਦੀਆਂ ਠੋਕਰਾਂ ਖਾਏਗਾ ਤੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਭੀਖ ਮੰਗੇਗਾ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਸ਼ਰਾਪ ਹੈ। ਬੇਟੀ, ਭਗਵਾਨ ਤੈਨੂੰ ਸਦਾ ਸੁਖੀ ਰੱਖੇ, ਸਦਾ ਸੁਖੀ ਰੱਖੇ। ਦੇਖੀ ਲੈ, ਲਗਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ। ਕੰਨਾਂ ਨੂੰ ਵਰਦੇ ਕੋਲ ਬਿਠਾਓ। ਓ ਮਾਰੀ ਓ ਮਾਪਤਿ ਨੰਦ੍ਰੋ ਵਰਦ ਸ਼ੁਭਾਪਤਿ ਨ ਉਗਾ ਵਿੱਚ ਮੈਦੀ ਮਸਤੀ ਵਿੱਚ ਰਾਜਾ ਦੁਨੀਆ ਦੀਨ ਭੁਲਾਇਆ ਰੱਬ ਬਣਿਓ ਪਰ ਤੀ ਆਪਣੀ ਲਈ ਬਾਬੁਲ ਨਾ ਬਣ ਪਾਇਆ। ਓ ਬਾਬੁਲਾ ਏ ਕੀ ਕਹਿਰ ਕਮਾਇਆ, ਓ ਬਾਬੁਲਾ ਸੀਤਾ ਲਈ ਰਾਮ, ਜਿਵੇਂ ਰਾਧਾ ਲਈ ਸ਼ਾਮ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਮਾਂ, ਇਹੀ ਹੋ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਨੇ ਤੇ ਇਹੀ ਮੇਰੇ ਸ਼ਾਮ। ਰਜਨੀ ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ, ਮਾਤਾ ਘਰ ਪੇ ਪੈਣਾ ਬਿਲਕਨ ਲੋਕੀ ਦੇਨ ਦੁਹਾਈਆਂ, ਸੁਹਾਗ ਦੇ ਚਾਦੀ ਰੋਪਈਆਂ ਸ਼ਹਿਨਾਈਆਂ, ਕੈਸਾ ਧਰਮ ਨਿਭਾਇਆ ਰਾਜਿਆ, ਕੈਸਾ ਕਰਮ ਕਮਾਇਆ, ਓ ਬਾਬੁਲਾ ਲੱਭ ਦੇ ਕਾ
कान चुनी दे स्वर्ग जिया कर लब दे पर तू एक मासूम कली नू कंडिया दे वस पाया ओ बाबुला हो गई तैयारियां पुत्र हाँ जी बस थोड़ी उड़ीक सी एकी ले आयो पुत्र मैं तुहानू एक बड़ी जरूरी गल कहनी है परमात्मा उन्हां दी मदद करदा है जिहड़े आप अपनी मदद करदे ने अपने पति नू इस रेड़े च बिठा के थां थां ते ले जाना तेरे लिए बड़ा मुश्किल होएगा बाबा जी मुश्किल होवे पावे आसान मैं अपना धर्म निभाना है ते निभा के रवांगी ठीक है पुत्र ते फिर विसाखी दी मदद ना लैणा नू टुरना सिखा मैथों चल नहीं होना बाबा जी तेरी नहीं टाई दी पुत्र बाबा जी चल नहीं होना ओ हिम्मत कर बोल ला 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 बागरु पली करनगे लेती इधर हाथ दे सारा दे उठ उठ बोल सतनाम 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 बोल पुत्र सतनाम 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 लो पुत्र जी अभी समान सतनाम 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 नानक भगता सदा विगास सुनिए दुख पाप का नाम सतनाम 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 आज किरे मथे लगे सिर ले रामा सारा दिन बीत गया शिकार ना शिकार दी चात एक कुगी तक नजर नहीं आई गाक मौत ते शिकार दा की भरोसा है सरकार खबरें केड़े वाला ना टपके एक जानवर नजर आ रही वही पत्ते हिल रही कौन है तुसी लोग पुल्ली पटकी राइयां प्राजी रास्ता पुल के जंगल फंस गए ए जंगल है ही बड़ा संगना पर तुसी आए कितों ते जाना कितने असी तीर्थ यात्रा ते निकले सा पर ए कौन है तुहाडे नाल मेरे पति ने पति हां जरा रोगी ने ओ ते नजर ही आ रहा है पर इन्हें लेके तुसी तीर्थ स्थाना ते पहुंचोगे किवें ਇੱਥੇ ਲਾਗੇ ਤਾਗੇ ਤੇ ਕੋਈ ਤੀਰਥਾਨ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਰੁਲਿਆ ਰਮਾ ਹਾਂ ਸਰਕਾਰ ਤੀਰਥਾਨ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਨੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਨਾ ਕਦੀ ਤੇ ਪਹੁੰਚਾਂਗੇ ਇੱਥੇ ਨੇੜੇ ਕੋਈ ਪਿੰਡ ਹੈ ਤੇ ਦੱਸੋ ਅਸੀਂ ਰਾਤ ਕੱਟ ਲਾਂਗੇ ਪਿੰਡ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਰ ਇੱਥੇ ਨੇੜੇ ਸ਼ਿਵਾ ਦਾ ਇੱਕ ਮੰਦਿਰ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਰਾਤ ਕੱਟਣੀ ਹੈ ਤੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਕੱਟ ਲਓ ਆਓ ਐਸਾ ਤੁਰਨ ਕਰੇ ਤਾਂ ਬੜੀ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹੁਣ ਤੇ ਕਾਫੀ ਫਰਕ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਦੇਖੇ ਦੇਖੇ ਜਰਾ ਸਿਰ ਸਵਾਲਾ अपनी सब तो प्यारी राणी लई यह मंदिर बनवाया सी ते आम लोगों नूं इत्थे अंत वरज दिता क्यों ओ नहीं सी चाहुंदे कि इत्थे कोई आम आदमी आवे जावे जद तक ओ जिंदे रहे मंदिर की सांभ संभाल हुंदी रही फिर किसी ने परवाह नहीं की हुण तां बस पुल्ले चुके राही मुसाफर आंदे ने या मींह विच जंगली जानवर जंगली जानवर
डरन की लोड़ नहीं, वह तो सिर्फ मीह नेरी चाहते ने। उन तुम कहो तो तुम अपने पिंड लै चलने, पांच ही कोते है। तुम कष्ट ना करो, एक रात की गल है, सवेरे तो असी चली जाना है। जिवें थोड़ी मर्जी। अच्छा तो हम असं चलते हैं। साढ़े लिए तुम्हें कितनी तकलीफ करनी पड़ी। वो तो मेरा फर्ज सी। चल भी रुलिया। चल लो सरकार। राजकुमारी लगती है। किसी के लिए राजकुमार तो घट है सरकार। तुम्हें कभी कभी बड़े पते की गल करना है रुलिया रामा। नौकर कि सरकार सियाने कहते ने हाथा का मौका कभी नहीं जान देगा। लगता है तुम्हें काफी स्याणा हो गया। नमक किसका खाना है सरकार। तेनू देवी समझा अपने मन मंदिर दी।
मैं ते तुहानू भरा क्या सी भरा कहण नाल कोई भरा वजन तेरे वर्गी स्त्री तो वड्डे वड्डे ऋषिया मुनिया का मन डला दिंदी है मेरी मैनका भगवान भगवान ने सजा दे दीती है पापी तो मैं भी हूं राजकुमारी जी जेड़ा अपनी पत्नी की रक्षा ना कर सकया एदे च तुहाडा की कसूर है कसूर मेरा ही है जे मैं अपागा अंग ही ना हुंदा ते अज ये दिन ना वेखना पैंदा कसूर मेरा ते सजा तुसी भुगतो तेरी ना टाओ याद है संत जी ने की क्या सी की नानक भगता सदा विगास सुनिए दुख पाप का नास चलो चलिए सज्जनों ते देवियों तुसी नहीं समझोगे आदमी साधु क्यों बनता ते किस तरह बनता है आदमी दे पांच दुश्मन काम क्रोध मोह लोभ अहंकार ते माया इस नूं छड्ड के ते इन्हां दोनों अखां दे विचकारों तीजे तिर विच आना वो सब चला जाता है ते आदमी मेरे आकर साधु बन जाता है तुलसी इस संसार में मत भूलो दो काम देने को कपड़ा भला लेने को हरि नाम तो सज्जनो महाराजा दशरथ दे रथ दे पहिए दा तुरा टुट गया ए तुरा की हुंदा महाराज असी नहीं समझे तुसी नहीं समझोगे तुरा जिदे नाल पहिया चलदा ते रानी के कई ने ओदे च अपनी बांह दित्ती देवियो बांह दा तुरा बना दिता ते पहिया चलन लग पिया राजा खुश होके उसने ककई नू दो वरदान दिते ते ककई ने वरदान विच की मंगया भरत नू राज ते राम नू वनवास महारानी ककई रोई क्यों रोई के भरत ने राज लैण तो इनकार कर दिता ते भरत रोया ओ राम जी तू वनवास च जाके उतो खड़ावा लै आया ते रामचंद्र जी नू नंगी पैरी कर दिता ओ नंगी पैरी कंडिया ते चले पैरां च जख्म हो गए जिहड़े अजे तक ठीक नहीं होए ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝੋਗੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਰੋਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਰਾਵਣ ਰੋਇਆ ਰਾਵਣ ਕਿਉਂ ਰੋਇਆ ਭਿਖਸ਼ਣ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਧੋਖਾ ਦਿੱਤਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਰੋਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਕੁੰਭਕਰਨ ਰੋਇਆ ਕੁੰਭਕਰਨ ਕਿਉਂ ਰੋਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕੱਚੀ ਨੀਂਦਰ ਜਗਾ ਦਿੱਤਾ ਭਗਜਨੋ ਕਬੀਰਾ ਤੇਰੀ ਝੋਂਪੜੀ ਗੱਲ ਕੱਟੀਆਂ ਕੇ ਪਾਸ ਜੋ ਕਰਨਗੇ ਸੋ ਭਰਨਗੇ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਭਏ ਉਦਾਸ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਸੋ ਜਾਓ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਾਂ ਗੁਰਮੁਖ ਪਤਨੀ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਦਾ ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਕਰੀ ਇਹ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕੌਣ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰੇ ਪਤੀ ਨੇ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪਤਾ ਸੀ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੀ ਇਹ ਸਾਡੇ ਤੀਜੇ ਨੇਤਰ ਦਾ ਕਮਾਲ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਦੱਸ ਕਿ ਇਹ ਜਨਮ ਤੋਂ ਹੀ ਰੋਗੀ ਨੇ ਕਿ ਯਾਦ ਹੀ ਚੁੱਕਦੇ ਜੀ ਜਨਮ ਤੋਂ ਕੋਈ ਹਰਜ ਨਹੀਂ ਗੁਰੂ ਪਤਨੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਕੇ ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਕੋਈ 365 ਤੇ 10 ਇਹਦੇ ਜੋੜ ਲੈ 375 ਤੇ 10 ਸਾਡੇ ਨੂੰ ਹੋਰ ਜੋੜ ਲੈ 385 ਕੋਈ ਲੰਮਾ ਹੇਰ ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਹੇਰ ਫੇਰ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇਗੀ ਸਾਡਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ 385 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਉੜੰਤ ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇਗੀ ਭਗਤਨੀ ਇਹ ਸਭ ਤੀਜੇ ਤਿਲ ਦਾ ਕਮਾਲ ਹੈ ਤੀਜਾ ਤਿਲ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇਗੀ ਤੀਜੇ ਤਿਲ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਧਿਆਨ ਭਜਨ ਤੇ ਸਿਮਰਨ ਧਿਆਨ ਭਜਨ ਤੇ ਸਿਮਰਨ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਰਾਤੀ ਜਲਦੀ ਸੌਣ ਨਾਲ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਜਲਦੀ ਉੱਠਣ ਨਾਲ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਸੋ ਜਾਓ ਹਰਿਓ
चाचा ये तो अपने पिंड का रिड़कू ठग है। और रिड़कू तेरा ये दीन ईमान है, कल मौलवी बन के लोगों दिया जेबा कट रहा सी, आज साधु बन के ठगिया मारता फिर ना। ओए कुछ तो शर्म कर नलायका, इस बाने नूं तो बदनाम ना कर। पंच जी, प्यारे सरपंच जी, तुसी नहीं समझोगे पर मैं हुण समझ गया जे, मैनू मेरे सक्के प्यो दी तौबा हुण अगो नहीं कराना। और हे भगवान, मैं तो महलों में रह के हवा का एक बुला नहीं सह सकती। मेरी रजनी न जाने इन तूफानों कित्थे कित्थे भटक रही होगी। हे भगवान, ये कैसी बरसात है, ठंड नाल जान निकल रही है। तुसी मेरा पल्ला नहीं दे, थोनू भी ठंड लग। तुसी मेरी फिक्र ना करो, तुसी बीमार हो, ठंड नाल होर बीमार हो जाओगे। हे रब्बा, मेरी भी की जिंदगी। इस तरह नहीं कहिदा, मैं की करा, कित्थे ले जावा। ओ दूर एक पिंड है, चलो उधर चलिए। कौन? मुसाफिर आ बहन जी, राती बड़ा मीह पै रहा सी, असी इत्थे आके बह गए। अच्छा, ते ए कौन ने? मेरे पति जरा बीमार ने। आए आए, किवें कांबा छिड़िया हो बेचारे नूं? साढ़े सारे कपड़े भिज गए सन। ठंड लग गई तो होर मुसीबत नूं फड़े जाओगे, मैं थोड़े लिए कपड़े लै। नहीं नहीं जी, ए रोगी ने, इन्हां दे गलों लत्थे कपड़े किसी दे कम दे नहीं रहने। नहीं रहने ते ना रहे, भला बंदे नालों कपड़े चंगे? दुनिया च एहो जी लोग भी हैं। तदे ते दुनिया वस्ती है। ते को पंडित जी सन, किसी पानी दी एक बूंद भी ना पीन दिती। ऐवें कपड़े तुहाडी बहुत बहुत मेहरबानी बहन। ले बंदे ही बंदे का काम आंदा है ना, मेरी गल मन ते अपने पति नु चिंतपूर्णी लै जा। चिंतपूर्णी? माता चिंतपूर्णी, चिंता दूर करनी। दुध मंगिया दुध दिंदी है ते पुत मंगिया पुत दिंदी है, सब दे मन दिया मुरादा पूरिया कर दी। अच्छा? हाँ, तैनू नहीं पता, उत्थे तां रोगियां दे रोग दूर हुंदे ने, हर साल लखां यात्री जांदे ने ते माता दे गुण गांदे वापस आंदे ने। ताते असीं जरूर जावांगे, हुणे जावांगे। ए पर कपड़े ना बदल लो। नहीं, धर्मशाला बदल लागे। पिंड जाना वीर? असि चिंतपुरनी जा रहे हैं। चिंतपुरनी? ये मैं गया तो थोड़ा डूढ़ महीना लग जू, अब मुंडा रोटी क्यों मार दा? इन्हें तो एक पैर कम नहीं करता, जरा भी टूटते नहीं ते थक जाते ने। बीबी जे बुरा ना मने तो गल पूछा। हाँ जी पूछो। ए मुंडा तेरा की लगता है? मेरे पति ने। गबरू है तेरा? बीबी बेचारे का कोई इलाज नहीं करवाया? बथेरे इलाज करा वेखे, ऐसे वास्ते इन्हें चिंतपुर नहीं ले जा रही हूँ, खबरे माता मेरी सुन ले ते इन्हें ठीक कर दे। जरूर सुनू बीबी, माता तो सब दी सुनती है। भाई बीबी जे एक गल मेरी मनो। ओ की? साडे पिंड एक बहुत बढ़िया हकीम है, फन्ने खान गुजर खानी, मेरे ताए नू एतू भी पैरा रोकती। हकीम जी दियां पंज पुड़ियां नाल मेरा ताया
घोड़े वर्गा हो गया। वो बड़ा मन्ने हकीम है बीबी, बड़ी दूर दूर मरीज आंदे को, इधरों कि बठिंडियो फिरोजपुरों लुधियाने बेचारे सिर खुरकन की बेल नहीं मिलती। पिंड आ गया, सामने हकीम साहब की हट्टी है। एक पाप पी मैं गोश्त बकरा, 5 तोले चर्बी शेर, 5 तोले धनिया, 5 तोले नमक सिया, 5 तोले गुलकंद लिख लिया, लिख लिया। इन्हों चीजा खरली चरगड़ के पानी चुबा लो तो जुशाना बना लो। हकीम जी किन्नी बारी पीमा? ओए तेरे वास्ते नहीं है, मेरे तितर वास्ते। खूब लड़िया शेर दा बच्चा अज। हकीम जी मेनू भी कोई चंगी जी दवाई दो, मेनू तो सारी रात नींद नहीं आंदी। ते जा पुत्र मां नू को लोरी सुनावे, आपे नींद आ जाएगी। हकीम जी थोड़ी थोड़ी तो आंदी है। ते लंबी नींद सोना है तो वैद अत्तर चंद कोल चला जा, ओदी एक पुड़ी अंदर ते दम जलंधर। बचारानी ने देता वरदान, बचारानी ने देता वर। हाय सुनिए, ओ हकीम जी मैंने बताया ये मेरे पीछे पे ना। हाय हाय हकीम साहब कुर्बान जाओ, ये झूठ बोल गए, ये मेरे पीछे पे है। ओए मालते वेख्या कर असली है के नकली, शैतान किथों दा। ओए मादे पेड़ी च किन्ने महीने रहा? पूरे 9 महीने रहा, पूरे 9। झूठ बोलता है, 9 दिन भी नहीं रहा होगा। फुट इतो, तुसी इधर ते तू इधर। ओए ओए इधर फुट, उधर पीछे किथे जा रहा? मैं क्या हकीम जी, मैं तो थोड़े को दवाई लेनी है। ता फिर कल सवेरे आई, फुट फुट जाए तो। अच्छा जी, क्यों शाह जी समझ गए हो ना? हकीम जी कौन हो तुसी? असी मुसाफिर हां, ताडा नाम सुन के आए। किने दसया मेरा नाम? एक गड्डे वाले ने, थोड़ा थोड़ा हकलांदा सी बेचारा। अच्छा, तो दा पुत्र तरमा ओते गूंगा जमया सी, मेरी दवाई नाल बोलन जोगा हो गया। खैर की तकलीफ है तेनू? जी मेनू मेनू कोई तकलीफ नहीं, मेरे पति बीमार ने। एदा इलाज ते रब ही करेगा। हाँ मेरा रब जरूर ठीक करेगा।
अजीब जा सुपना वेख रहा थे। सुपना? माता दे दरबार च? हाँ, मैं वेख्या पानी दी एक छपड़ी है, उदे कंडे ते एक बेरी दा रुख है, उस तो कां उड़ देने। फिर? कां उड़ के छपड़ी च डुबकियां लाउंदे ने, ते चिट्टे हो उड़ते जांदे ने। कां चिट्टे हो गए? दुद चिट्टे, हंसा वर्गे, ते नाल ही मेरे कन्ना च आवाज आ रही सी, कागो हंस करे। कुछ चेता जो था किथे? ये तो मेरे ध्यान च नहीं आ रहा। कुछ भी होवे, ऐ सुपना सुपना नहीं है, ऐ ते मेरी मनोकामना है। उठो चलिए।
महाराज साढ़े प्रोतोरी वड्डी राजकुमारी का सुनेहा लेके आए ने। की सुनेहा भेजा मेरी धी ने? जान बख्शी हुए तो अर्ज करा महाराज। की कोई बुरी खबर है? हाँ महाराज, राजकुमारी जी बड़े दुखी ने, उन्होंने पति परले दर्जे के शराबी कबाबी ने। ऐ कड़ी बुरी गल, राजे राणिया के पुत्र शराब कबाब नहीं खान पीन गए ते होर चने चबन गए? ए नहीं महाराज, ओ पराई ने स्त्रियों नाल। प्रोजी महाराज ऐसे इन्हां दा की दोष? जो राजकुमारी ने आख्या वही तो दस रहे। राजकुमारी जी ने यह भी कहा सी कि मना करन ते जमाई राज उन्हां नूं बुरी तरह मारदे ने। ओदी है मजाल। दीवान जी महाराज, राजकुमारी जी का कहना सी कि पिता जी नूं आखना कि इहो जे शाही परिवार की थावें मैनू भी किसी पिंडे दे लड़ लाने तक चंगा सी। ये गहने तू जिस खजाने च रखाएगा वो खजाना सखना हो जाएगा, तो जिस राजपाट तेन मान है ना वो नहीं रहेगा। कुंभे बदा जल रहे, जल बिन कुंभ ना हो, ज्ञान का बदा मन रहे, गुर बिन ज्ञान ना हो, ओ गुर बिन ज्ञान हो। बाबा जी तुहाडी इस छबील दे आसरे साडा पेंडा कटिया जांदा। आसरा उस दातार दा, मैं देख सेवादार हाँ। खुश रहो बाबा जी, खुश रहो। आ पुत्र ले पी, ओ ले पी। जल पाया परमेश्वर पाया, अब मोहे जलत राम जल पाया, राम अधिक तन जलत बुझाया, मन मारण कारण बन जाइए, सो जल बिन भगवंत न पाइए। सो जल बिन भगवंत न पाइए? हाँ बेटी। बाबा जी असि भी ओयो जल लभ रहे हैं, तुहाड़े कोल ते हजारे यात्री आंदे जांदे ने, शायद तुहानू कुछ पता होए। कादा पता? ए मेरे पति ने, इन्हां ने सुपने विच एक थां वेखी सी, पानी दी एक छपड़ी है, ओदे कंडे ते बेरी दा दरख्त है, ते बेरी ते कां बैठदे ने। छपड़ियां ते कई ने, ते बेरी दे दरख्त भी बेअंत हन। नहीं बाबा जी, आज बेरी ते इक्को ही होएगी, जिस तो कां उड़ के छपड़ी च डुबकी लांदे ने ते चिट्टे हो उड़ जांदे ने। चिट्टे हो उड़दे जांदे ने? हां बाबा जी, ते नाल ही आवाज आ रही सी। कागो हंस करे, कागो हंस करे, कागो हंस कर, ए तां गुरु नानक देव जी दी बाणी है। तुसी इंज करो, सीधे गोंदवाल चले जाओ, उत्थे गुरु अमरदास जी दा दरबार है, गुरु नानक दी अलाई बाणी दा सोमा। गुरु अमरदास? हाँ बेटी, उन्हां नूं हर चीज दा ज्ञान है, उन्हां दे दर्शन करदिआं ही तुहाडे पैर अपने आप तुहानूं उस मंजिल वल लै जाणगे जिस मंजिल दी तुहाडे दिलां च तांग है। किन्नी दूर है गोइंदवाल? ऐथों थोड़ी दूर दरिया अपने, उत्थे बेड़ी पैंदी पार दे गोंदवाल। अच्छा बाबा जी असी चलने हैं। परमेश्वर भली करेगा। कबीर सेवा को दोहे भले, एक संत एक राम, राम जो दाता मुक्त को। ननवे सो सिर कप उतार, जो सिर साई ननवे सो सिर की जरे थाए, बारण संद थाए। साहब जी की गल है भैना, तुसी ने गया अजे तक? असी असी किस तरह जानते? सोचते हाँ पहले पूछ लिया होंदा। की पूछना सी? सारे मुसाफरां ने तुहाडी सेवा च कुछ ना कुछ भेंट किया है, पर असी साढ़े कोल ना तिल चौल ना धर्म ना तमड़ा। हो चलिए भैने, मैं कोई कम कमाइया लई तो नहीं करता, मैं तो गुरु के दर्शन नूं आई हाँ संगतां की सेवा करके।
अपना जन्म सफल कर रहे हैं। फिर भी तुम्हारी लोड़ा? मेरिया लोड़ा? मेरिया लोड़ा तो खुदावन पूरियां करता है। तो होर मैं चाहिए भी की जो कुछ मैं लोग दे जाते हैं जाके गुरु के दरबार चढ़ा देना, दिन वेले बेड़ी चलाना, तो राती लंगर चो ढिड भर के बार थड़े तो सौ जाना। मैं उगन हारा को गुण पले नहीं। धन हो तुसी। ताने ते मैं नहीं पैना, ताने ते गुरु महाराज है जरा सब नू अपनी मिठी बाणी का अमृत पिलांदा है। और दर ते जाओगे तो उन्हें कहना जिन्हें सानू ये सागर पार कराया उस अवगन हारे नू इस पाव सागर तो पार उतारो। आ वीर आ जा, आ मेरे मोढ़े चढ़ जा, आ जा। वाहगुरु तेनू चंगा करे, तू सुख शांति नाल अपने घर जा। लै भैन संभाल अपनी इमानत नू, जाओ जाओ वाह तुहाडियां सारियां मुरादा पूरियां करे। की सोचते पए हो तुसी? मैं थोड़े लिए प्रार्थना कीती सी कि कुल दा नां रोशन करो, जिस कर जाओ उनु पाग लाओ। पर ए की हो गया राजकुमारी जी? हुन मैं राजकुमारी नहीं, तुहाडी दासी हां। मैनू दासी कहो नाथ। मैं एक पिंगला भिखारी, थोनू दासी कह के नरका अधिकारी बना? नहीं, ये नहीं हो सकता। मैं परमात्मा दी रजा च राजी हाँ। विधाता ने जो कुछ लिखिया मैं खिड़े मथे प्रवान कीता है। मैं थोनू अपनी पत्नी समझन दी जरूरत किवें करा? मैनू तुसी इत्थे ही छड़ जाओ। ए की कहंदे पए हो तुसी? मैं ठीक कहना, ये अन्याय है। ते न्याय है परमात्मा मेरे प्राण ले ले। ते मैंने विधवा कर दी। ए यूना तुसी भूल दे हो कि हिंदू वंश की कन्या एक बारी जिदे नाल फेरे ले लेंदी है ओनू अपना पति नहीं परमेश्वर मन लेंदी है। ए अनर्थ वाली गल है, तुहाडे वर्गी राजकुमारी दा पति एक पिंगला? मैंने अपनी भक्ति ते विश्वास है, मेरा परमात्मा तुहाडे सब दुख दूर कर देगा। मेरा रोग बहुत पुराना है, ये ठीक नहीं हो सकता राजकुमारी जी, ये ठीक नहीं हो। क्या है तानू? क्या होया? पानी, पानी। चारे पासे कुछ नजर नहीं आने। प्राजी की गल है फैना? इत्थे कोई खुई है नेड़े? खुई? बड़ी प्यास लगी है। केड़ी जात है तुसी? जात? बस इंसान समझ लो, इंसान ही। मतलब है उची जात दे हो, ऐसे तुहाडी जात वाले दी खुई है। चलो मैं उठे तुहानू लै चला। ए कौन है तुहाडे नाल? मेरे पति ने। पति? हाँ। इन्हां नूं किथे ले जा रहे हो? असी तीर्थ यात्रा ते जा रहे हैं। ते इन्हां नूं रोग किस तरह लगा? भगवान दी लीला समझो प्राजी। भगवान दी लीला? भगवान ही इन्हां दा दुख दूर करेगा? बनले दे वासी कोई गल नहीं, आओ। राम राम मिश्र जी। अरे राम राम भाई। ये मुसाफिर बड़ी दूरों आए ने, तू पानी पिला दियो। ओए उलुआ, पिंड का कूड़ा ढोंदिया ढोंदिया तेरी खोपड़ी च भी कूड़ा भर गया। कूड़िया कोई अपने पिंड नहीं वड़न दिंदा, तू साडी खूही ते लै आया है। मिश्र जी, जे तेनू आडा ही तरस आउंदा सी ते अपनी खूही ते लै जाना सी। ये लोग उची जाते ने, अपनी खूही ते ले जाके इन्हां दा धर्म भ्रष्ट नहीं कर सकता। दो घुट पानी पिला दियो ते आपे चले जाणगे। ओए मूर्खा, किसे थां दिया इस कूड़े दे पिंडे दी जिन्नू वाल लगेगी वह भी कूड़ा हो जाएगा। ओ तू मैनू कहना मैं उन्हूं पानी पिया दिया, सारे पिंड नूं बीमारी ला दिया, जल लै जा इन्हां नूं इत्थों। सुनिया जी तुसी, हुण भी मेरी गल मन जाओ, मैनू मेरे हाल ते छड़ दिओ, मेरे वास्ते अपना जीवन ना बिगाड़ो। पति सेवा नाल नारी का जीवन बिगड़ता नहीं, संवरता है नाथ। तान्या भैणा, तान्या तू, और तुसा सुनिया क्या नहीं? चल भैणा,
मैं तेन उठे ला जाना जिथे उच्चे नीवी का कोई भेद भिन्न नहीं, जिथे बिन मंगियों पानी मिलता है। चलो छे छे खुई प्रिष्ट करना गए सन। तो हुण अंत विच भगत जनो, मैं गुरु नानक देव की वह बाणी तुहानू सुना रहा जिहदी मनुख मात्र लई बड़ी महत्ता है। जेता समुंद सागर नीर भरिया तीते अवगुण हमार, दया करो किछ मेर पाओ डुबदे पत्थर तारे। जीवड़ा अग्न बराबर तपे, जीवड़ा अग्न बराबर तपे भीतर वगे काती, परत नानक हुक्म पछाने सुख होवे दिन राती। संत जी महाराज। कौन है भाई? मैं पिखू हाँ जी, पंखिया का पिखू। लंघिया लंघिया भरावा लंघिया। संत जी महाराज, ये मुसाफर आए ने, इन्हें पानी चाहिए। जिन्ना मर्जी पियो पानी। संत जी बड़े नेक सवाले ने। लो लो ठंडा पानी पिया। ये बेचारे मुसीबत दे मारे हुए लगते ने, पर तू चिंता ना कर बेटी, भगवान सब ठीक करेंगे। ऐसे आस्ते बाबा जी, मैं अपने पति नु तीर्थ यात्रा ते ले जा रही हूँ, अथे जाके भगवान दा दर खड़खड़ावांगी। भगवान ते हर जगह पुत्र, पर जो तेरा मन कहता तू वो कर। मनु पूर्ण विश्वास है तेरी भक्ति सदके तेरे पति जरूर ठीक हो जाएंगे। और पुत्र, जब तक थोड़े बहुत टुरन फिरन जोगे नहीं हो जाते, तू इत रह के उन्होंने टहल सेवा कर। इस कुटिया ही अपना घर समझ। खिमा करना बाबा जी, मैं प्रतिज्ञा करके निकली सा कि किसी ते बोझ नहीं बनांगी। ओ ते मैं भी नहीं चाहवांगा पुत्र, मेरे इत्थे रोज राही मुसाफिर आंदे जांदे रहंदे ने। मैं उन्होंने गुरबाणी सुनाना, तू उन्होंने ईश्वर दे भजन सुनाई, उन्हां दी सेवा करी। सेवा भी तो भगती होंदी है ना। अच्छा पुत्र, हुण तुसी आराम करो ते मैं तुहाडे लंगर पानी दा इंतजाम करना। आ भरा देखो चले। सुने सरा गुना के गा, सुने शेख पीर पादशाह, सुने अंधे पावे रा, सुने हाथ वे असगार। नानक भगता सदा विगास, सुने दुख पाप का नास, सुने दुख पाप का नास। सुने अंधे पावे रा, सुने हाथ होवे असगा, नानक भगता सदा विगास, सुनिए दुख पाप का नास। हे अन्य अनाथा नु राह विखान वालिया, सानू सच्ची राह विखा। लो पुत्र, शावेला कर ला। बाबा जी, साडे लिए तुहानू किन्नी खेचल करनी पई। खेचल का दी पुत्र, आ तो मेरा धर्म है। लो पुत्र, दस तेरे हाथ पैर बिल्कुल काम नहीं करते। मेरा सज्जा पैर तो बिल्कुल मारिया गया, खब्बा थोड़ा थोड़ा काम करता है। हाथां दी उंगलां सिद्धियां नहीं होंदियां, उंज हाथ फिर भी ठीक ने। जन्म तो ही कोड़ी है बाबा जी, भगवान दी कृपा है मेरे ते। ना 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 पुत्र, ये जी गल्लां नहीं कही दिया। सुनो भराओ, अज मैं अपनी इन अखां नाल वेख के आया, ओ कोड़ा ते ओ कुड़ी संत दी चौंपड़ी च बैठे हुए ने। और मैनू अगे ही पता सी कि वह कुड़ी इथों नहीं जान लगी, जब तिकन पिंड का एक एक बंदा कोड़ा नहीं हो जाता
ਉਹਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਠੰਡ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ। ਪਰ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਸੰਤ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਕੁਟਿਆ 'ਚ ਰੱਖ ਕਿਵੇਂ ਲਿਆ? ਰੰਨ ਸੋਹਣੀ ਤੇ ਜਵਾਨ ਹੋਵੇ ਤੇ ਵੱਡਿਆਂ ਵੱਡਿਆਂ ਰਿਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਮਨ ਡੋਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸਾਰੇ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ? ਕੋਈ ਹੋਵੇ, ਅਸੀਂ ਇਸ ਕੋੜੇ ਨੂੰ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦੇਣਾ। ਜੇ ਉਸ ਸੰਤ ਨੇ ਕੋਈ ਨਾ ਨੁਕਰ ਕੀਤੀ ਤੇ ਉਹਦਾ ਵੀ ਕੰਡਾ ਕੱਢ ਦੇਣਾ। ਪੁੱਤਰ, ਇਹ ਪਾਠ ਹੈ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ। ਇਹ ਪਾਠ ਰੋਜ਼ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮਨ ਨੂੰ ਬੜੀ ਸ਼ਕਤੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਸੰਜੀ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਬਾਈ, ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ, ਕੀ ਸੇਵਾ ਕਰਾਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ? ਸੰਗਤ ਜੀ, ਮੈਂ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦਾ ਮੁਖੀਆ ਤੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਨਾ ਮੇਰਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਲੋਕ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ। ਸ਼ਿਕਾਇਤ? ਆਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਜੀਆ ਜੰਤ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਹਦੀ ਫਿਕਰ ਹੈ, ਪਰ ਮੈਂ ਇਸ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਣ ਦੇਣਾ। ਕੀ ਮਤਲਬ? ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਅਸਾਂ ਇਸ ਕੋੜੇ ਨੂੰ ਪਿੰਡੋਂ ਬਾਹਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਔਰ ਤੁਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੋਡੇ ਮੁੱਢ ਬਿਠਾ ਲਿਆ ਹੈ। ਕੋੜਾ ਆਦਮੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ? ਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਪਿੰਡ ਪਿੰਡ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਧੂੜਦਿਆਂ ਫਿਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਕੋੜ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਛੂਤ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਕਿਹਾ ਕੋੜ ਛੂਤ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਪਰ ਅਸਾਂ ਇਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਾਹੁਣੇ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਕੁਟੀਆ 'ਚੋਂ ਕੋਈ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਕੱਢ ਸਕਦਾ। ਵਿਚਾਰੀ ਕੁੜੀ ਆਪਣੇ ਬਿਮਾਰ ਪਤੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿੱਥੇ ਲਿਆ ਜਾ? ਭਰਾਓ, ਆ ਕੋੜੇ ਵੀ ਪਤਨੀਆਂ ਵਾਲੇ ਹੋ ਗਏ ਜੇ। ਅਸੀਂ ਸਮਝ ਗਏ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਇਹ ਸੰਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹਮਦਰਦੀ ਜੇ? ਸਮਝ ਗਏ ਜੀ, ਨਾਲੇ ਪੁੰਨ ਤੇ ਨਾਲੇ ਫਲੀਆਂ। ਹੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੈ ਕੀ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ। ਓਏ ਭਰਾਓ, ਕੀ ਵੇਖਦੇ ਹੋ? ਫੜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਕੱਢੋ। ਮੇਰੇ ਜਿੰਦੇ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਹੱਥ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦਾ। ਓਏ ਵੇਂਦੇ ਜੀ, ਨਹੀਂ ਹੱਟਦਾ ਤੇਰੀ ਉਸ ਘਰ ਨਹੀਂ। ਓ ਨਾ ਮਾਰੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਮਾਰਨੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰੋ, ਮੈਂ ਇਸ ਫਸਾਦ ਦੀ ਜੜ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਜੀ। ਹਾਂ ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਰਜਨੀ, ਰਾਜਾ ਦੁਨੀ ਚੰਦ ਦੀ ਲੜਕੀ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹੇਗੀ। ਓਏ ਰੱਬ ਤੋਂ ਡਰੋ, ਇਹਦੇ ਤੇ ਤੋਮਤਾ ਲਗਾਓਗੇ ਜ਼ਮੀਨ ਫਟ ਜਾਏਗੀ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਕਹਿਰ ਦੀ ਬਿਜਲੀ ਟੁੱਟ ਪਏਗੀ। ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਣੀ ਥਾਂ ਤੋਂ ਹਿਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰੇ। ਦੋਲੇ ਖਾ, ਦੋਲਾ ਠਾਕੂ, ਖੂਨੀ ਡਾਕੂ। ਹਾਂ ਲਾਲੂ ਦੇ ਸ਼ੇਰਾ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣ ਤੇ ਬਾਕੀ ਜਾ ਕੇ ਪਿੰਡ ਉੱਠ ਲਓ। ਜੋ ਹੁਕਮ ਸਰਦਾਰ ਦਾ, ਜਾਓ। ਲਾਲੂ ਜੀ। ਸਰਦਾਰ, ਇਸ ਬੀਬੀ ਦੇ ਗਲ ਦੀ ਫਾਹੀ ਕੱਟ ਕੇ ਹੱਥਾਂ ਦੀਆਂ ਹੱਥਕੜੀਆਂ ਲਾ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰ ਦੇ। ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਸਰਦਾਰ। ਦੁਨੀਆ ਖਾਂ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਤੇ ਰਹਿਮ ਖਾਂ। ਰਹਿਮ ਤੇ ਮੈਂ ਕਰ ਹੀ ਰਿਹਾ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕੀਤੇ ਬਿਨਾਂ ਆਪਣਾ ਹੱਕ ਵਸੂਲ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਲਾਲੂ ਜੀ ਸਰ, ਦੌਲੇ ਖਾਂ, ਮੇਰੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਜ਼ੁਲਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਦੌਲੇ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜੁਰਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਪਰ ਨਾਲ ਹੀ ਤੇਰੀ ਬੇਵਕੂਫੀ ਤੇ ਤਰਸ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ ਸਾਦਾ, ਕਿ ਤੂੰ ਅਣਿਆਈ ਮੌਤੇ ਮਰਨ ਆ ਗਿਆ। ਤਰਸ ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਆ ਰਿਹਾ ਤੇਰੀ ਬੇਅਕਲੀ ਤੇ। ਦੌਲੇ ਖਾਂ, ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇ ਮੌਤ ਤੇ ਆਪਣਾ ਹੱਕ ਸਮਝ ਰਿਹਾ? ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੇਰੇ ਉਪਦੇਸ਼ ਸੁਣਨ ਦੀ ਵੇਲ ਨਹੀਂ ਸਾਦਾ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਤਲਵਾਰ ਤੇ ਬੰਦੂਕ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਸਮਝਣਾ। ਇਹੀ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਬਦਨਸੀਬੀ ਹੈ ਸਾਦਾ। ਦੌਲੇ ਖਾਂ, ਤੇਰੀ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਤੱਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ। ਤੂੰ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕਤਲ ਕਰਨਾ, ਡਾਕੇ ਮਾਰਨਾ, ਸਭ ਕਿਸ ਲਈ? ਆਪਣੇ ਲਈ, ਆਪਣੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਥੀਆਂ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਇਸ਼ਾਰੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਲਹੂ ਡੋਲਦੇ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਬਚਾਉਣ ਖਾਤਰ ਆਪਣੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਹੀ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਭੁੱਲ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੀ ਲੁੱਟੀ ਹੋਈ ਦੌਲਤ ਨਾਲ ਵਾਸਤਾ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਦਿਮਾਗ ਵੀ ਹੈ ਸਰਦਾਰ, ਇਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਨਾ ਜਾਣੀ, ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਇੱਕ ਇਸ਼ਾਰੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੀ ਜਾਨਾਂ। ਸੁਣ ਲਿਆ ਸਾਦਾ, ਹਟ ਜਾ ਮੇਰੇ ਰਾਹ ਚੋਂ, ਵਰਨਾ ਗੋਲੀ ਤੇਰੇ ਸੀਨੇ ਚੋਂ ਪਾਰ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਚਲਾ ਗੋਲੀ ਸਾਦਾ? ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਚਲਾ ਗੋਲੀ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹਟ ਜਾ। ਚਲਾ ਸਾਦਾ, ਚਲਾ ਸਾਦਾ। ਸਰਦਾਰ, ਸਰਦਾਰ, ਸਿਪਾਹੀ ਆ ਗਏ, ਚਲੋ ਛੇਤੀ ਨਾਲ ਨਸ ਚਲੀਏ। ਨਹੀਂ, ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰੋ, ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਮਰਨ ਨਾਲ ਸਮੀ ਆਏ। ਸਰਦਾਰ, ਸਾਡੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਫਾਲਤੂ ਨਹੀਂ। ਚਲੋ ਛੇੜਿਆ, ਚਲੋ ਬੁੱਲ ਦਿਲੋ। ਦੌਲੇ ਖਾਂ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਡਾਕੂ ਆਏ ਸਨ ਇੱਧਰ।
ख्याल करो। बहुत आवाज आ रहे हैं, चलो पीछा करो। संत जी, तनु हैरानी हो रही है दौलिया। मैं जो कुछ भी कीता इसलिए कीता कि तू आदमी पैड़ा नहीं, हालात ने तनु पैड़े कर्म करने मजबूर कीता होएगा। देख लिया इन्हें दौलिया, जिना साथियों ने तनु इन्ना मान सी, तनु अकलिया छड़ के नस गए। तू आज मेरी अखा खोलती है संत जी। दौले खां, तेरे अंदर ओ खूबियां ने जिन्हों सही राह से लगावे तो एक महान इंसान बन जाएगा। महान इंसान यह किस तरह हो सकता है? मैं तो खौरिया किन्नियां दे खून नाल हाथ रंगे ने, किन्ने जुल्म कीते ने। परमात्मा बख्शनहार है, ऐसा ना लैन नाल तेरे अंदर एक जागृति आएगी, फिर तू दौला डाकू नहीं दौलत खां फकीर रखवाएगा। याद कर खुदा नू, पढ़ कलमा। कलमा? मैं तो एक अनपढ़ गंवार हाँ, मैं की जाना कलमा की हुंदा है सन। अव्वल अल्लाह नूर पाया, कुदरत के सब बंदे एक नूर ते सब जग उपजा, कौन भले को बंदे। बोल या अल्लाह, या अल्लाह, या अल्लाह, या अल्लाह। अल्लाह पेशे
जूनी से भंगुर प्रसाद जप आद सच जुगा सच है भी सच नानक होसी भी सच तन गुरु अमरदास निथाव्या दे थाओ निथाव्या दे थाओ बाबा जी असि भी उना दे दर्शन करन आया किथे मिलनगे सचखंड विखे सचखंड हां बेटी गुरु अमरदास जी स्वर्गपुरी जा बिराजे ने ता फिर सड पागा च उना दे दर्शन नहीं निराश ना हो बेटे उना दा रूप गुरु रामदास जी तुंग पिंड नेड़े संतोख सर दी सेवा करा रहे ने तुम पिंड हां तन गुरु अमरदास तन गुरु रामदास तन गुरु अमरदास तन गुरु रामदास पट्टी दा राजा दुनी चंद है इन्हें अपनी धी ते बड़ा अत्याचार किया जिदी सजा है अज भुगत रहा रब दी लाठी बड़ी बेआवाज है रामू किन्नी सोनी था है तुसी दो करिया आराम कर लो ते मैं किसी पिंडो जाके कुछ खान नु लानी है नाले पता कर लांगे तुम पिंड किन्नी दूर है अच्छा छेती आना तन गुरु रामदास जेता समुंद सागर निर्भरया ते अवगुण हमारे दया करो किछ मेहर पाओ डूबदे पत्थर तारे जियरा गन बराबर तपे भीतर वगे ताती प्रणवत नानक हुक्म पछाने सुख होवे दिन राती काबू हंस करे जी काबू से करे क्या हंस क्या बगला जाको नजर करे जो तिस भावे नानका का हंस करे जिका हंस करे धन गुरु अमरदास धन गुरु रामदास धन गुरु रामदास मैं ठीक हो गया
मेरा रोग तोता गया, मैं चल फिर सकता। धन रजनी, ये तेरे सिदक का फल है जेड़ा अज मैं नवा जीवन मिले। नहीं, मैं ठीक हो गया, मैं चल फिर सकता रजनी, मेरा रोग तोता गया रजनी, मैं ठीक हो गया। कौन हो तुसी? मैं कौन है? तुसी मैं पछाणिया नहीं रजनी जी? मैं किन्नी मेरे पति जिन्हें मैं इतने छिपके गई सी, किथे ने, किथे ने मेरे पति? मैं ही थोड़ा पति है रजनी जी, थोड़ा पिंगला। तुसी मैं चिंतपुर नहीं लै गए, तुसी मैं संजी दे दर्शन कराए, तुसी मैं गोंदवाल लै गए, तुसी मैं छबील वाले बाबा जी तो पानी पिया। मैं थोड़ा पति है, मैं थोड़ा पिंगला है रजनी जी, मैं थोड़ा पिंगला। यह तो ठीक है, पर थोड़ा रोग किवें ठीक होया? यह सारी करामात इस जल्दी है। थोड़े जाने तो बाद मेरे कन्ना फिर वही आवाज आई, कागो हंस करे रिड़दा। यह छपड़ी के कंडे ते आ गया और टाणी नूं फड़ के पानी च उतर गया। जब बाहर आया तो मेरे सारे जख्म तोते पए सन। तुसी तुसी टाणी भर के पानी च गए सी ना? हाँ। केरे हाथ नाल? ऐस नाल। अच्छा, तां फिर तुसी ऐस हाथ नूं भी पानी च पाओ, मैं अपनी अखां नाल इस जल दा चमत्कार देखांगी। आओ मेरे नाल। परमात्मा, तू मेरी पुकार सुन ली, माता के दरबार वेख्या सपना साकार कर दिता, तेरी लीला ब्रह्मपारे। धन गुरु अमरदास। धन गुरु रामदास। रजनी स्वामी, हस तो जाए सो रोवत आवे, रोवत जाए सो हसे, बस तो होए होए सो उजर, उजर होए सो बसे, जल ते थल कर, थल ते कुआ, कोप ते मेहर करावे, धरती ते आकाश चढ़ावे, चढ़े आकाश गिरावे, बेकारी ते राज करावे, राजा ते बेकारी, फल मूरख ते पंडित करबो, पंडित ते मुगदारी, नारी ते जो पुरख करावे, पुरखन ते जो नारी, कहो कबीर साधु को प्रीतम, तिस मूरत बलिहारी, कागो हंस करे जी, कागो हंस करे, क्या हंस क्या बगला, जा को नजर करे, जो तिस भावे नानका, कागो हंस करे जी, कागो हंस करे। रजनी, तू ताने पुत्र ते ताने तेरी भक्ति, नानक भगता सदा विगास, सुनिए दुख पाप का नास, नानक भगता सदा विगास, सुनिए दुख पाप का नास। बेटी। पिताजी। मैनू क्षमा कर दे बेटी। पिताजी, मां। पुत्र, बेटी, मैं बड़ा शर्मिंदा। इस तरह ना को पिताजी। हाँ बेटी, मैं गलत सा, तू सच किया सी, जिस परमात्मा से तेरा विश्वास है, वो सचमुच सर्वशक्तिमान, उसकी लीला अपरंपार है। बेटी, चल कर चल, अपना कारोबार संभाल। हाँ बेटी, मां बली अकबर ने मेरी गद्दी दा तैनू वारस करार दिता है, जाके राजपाट संभालो। राजपाट? ओ मेरी थां नहीं पिताजी। राजा दूनी चंद? नहीं संत जी, सिर्फ दूनी चंद कहो, मैं अपने अहंकार के कारण
राज पाठ दे लायक नहीं रहा ते हुण मैं ओही राह अपना ली है जेड़ी मेरी बेटी ने मैनू दसी है। पिता जी। बेटी मैं इसे लिए कह रहा सा कि तुसी घर जाओ। नहीं पिता जी, जिथों मेरे पति नू नवा जीवन मिले साडे लई ओही थां सुलखनी है। रजनी ठीक कहंदी है राजा दुनी चंद, एदी सारी तीर्थ यात्रा ते तपस्या दा फल समुचे तौर ते ऐसे स्थान ते मिलिया है। ए धरती बड़ी पावन है, एनू ऋषिया मुनिया दा वरदान है। ए बेरी दुख पंजनी बेरी है ते बड़ी अमृत दा कुंड है। अमृत दे इसे कुंड ते गुरु रामदास जी ने पहला टक लगा के इसनू अमृत सरोवर दा रूप दिता, जिथे अज लखां इंसान इशनान करके मन निर्मल अते तन कंचन करदे ने। की हिंदू की मुसलमान की सिख की ईसाई अमृत सरोवर के चौहान कूटा वाल खुले दर हर एक लिए सदा ही खुले रहते हैं। गुरु नारायण जय गुरु, गुरु सच्चा सिरजनहार, गुरु नारायण। हरिमंदर साहब के अंदर यह है गुरु ग्रंथ साहब की पावन बीड़, इस विच लगभग 30 भगतां दी बाणी दे नाल नाल सतगुरु साहिबान दी पवित्र बाणी भी शामिल है। हर मत हर फिरके हर धर्म ते मर्यादा नूं मनण वाले पीरां फकीरां ते संतां दी बाणी दा इह महान संग्रह सिख धर्म दे इक सांझे मनुखी धर्म होण दा प्रतीक है, जो सारे संसार नूं ज्ञान दा चानण बख्शदा है। आठ पहर आराध्या पूरन सतगुर ज्ञान, पूरन सतगुर ज्ञान दुख भंजन